أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ما
ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى رب راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا، بے شک ڈر والوں کو کامیابی کی جگہ ہے، باغ ہیں اور انگور اور اٹھتے جوبن والیاں ایک عمر کی، اور چھلکتا جام جس میں نہ کوئی بہودہ بات سنے اور نہ جھٹلانا. صلہ تمہارے رب کی طرف سے نہایت کافی عطا، وہ جو رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، رحمان کے اس سے بات کرنے کا اختیار نہ رکھیں گے. جس دن جبریل کھڑا ہوگا اور سب فرشتے پرا باندھے، کوئی نہ بول سکے گا مگر جسے رحمان نے اذن دیا اور اس نے ٹھیک بات کہی، وہ سچا دن ہے. اب جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ بنا لے. ہم تمہیں ایک عذاب سے ڈراتے ہیں کہ نزدیک آ گیا، جس دن آدمی دیکھے گا جو کچھ اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا اور کافر کہے گا، ہائے میں کسی طرح خاک ہو جاتا. اے اطمینان والی جان، اپنے رب کی طرف واپس ہو، یوں کہ تو اس سے راضی، وہ تجھ سے راضی، پھر میرے خاص بندوں میں داخل ہو اور میری جنت میں آ. وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیک. ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو. کوہ نور نیوز پر سحر کی اس بابت کا ٹرانسمیشن میں احترام رمضان آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابو بکر سلطانی اور وقاص علی خالد کے ساتھ. ہم تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو خوش آمدید کہیں گے، سلام عقیدت پیش کرتے ہیں. آج 14 روزہ ہے اور 14 روزے کی سحری کے ساتھ ایک مرتبہ پھر اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہم آپ لوگوں کے سامنے حاضر خدمت ہیں. اشرہ مغفرت کی یہ ساتھیں جو چل رہی ہیں، اور موسم ویسے تو آج کچھ گرمی کافی زیادہ تھی، لیکن نماز تراویح کے قریب قریب شہر لاہور کا اور گرد و نواح کا جو موسم ہے وہ بہت خوبصورت ہوا. ٹھنڈی ہواؤں کا رخ پنجاب کی جانب داخل ہوا ہے، تو یہ بھی ایک خاص کرم نوازی ہے روزہ رکھنے والوں کے لیے، جو روزہ دار ہیں بالخصوص، جنہوں نے نیت کر رکھی ہوتی ہے، تو کچھ آسانیاں جو پروردگار کی جانب سے پیدا ہوتی ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو کنسیڈر کرتی ہیں. اور ویسے اگر انسان کی نیت ہو
तो फिर गर्मी क्या और सर्दी क्या, लेकिन बहुत सी चीज़ें साथ साथ जो चलती रहती हैं जिनको देखते हुए इंसान आगे बढ़ता है। तो ये भी ख़ास करम नवाजी है रब कायनात की जानिब से हम लोगों पर। और अशरा मगफरत में जो मगफरत की मगफरत का जो सवाल है जो हमें रब की बारगाह में करना है, अपने अपने जानिब से अपनी तरफ से हर बंदा इस कोशिश में मसरूफ़ है, हम लोग भी कर रहे हैं, अपने अपने दिल से अपने रब को पुकार रहे हैं। और ये सहर की बाबरकत घड़ियाँ जिनमें गुफ्तगू होती है आका करीम के सना खान ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत हासिल करते हैं, और बिलखसूस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से सहर की इन बाबरकत घड़ियों का आगाज़ होता है। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए अल्लाह के पाक कलाम से हमने ट्रांसमिशन का आगाज़ किया है। मज़ीद आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। उलमाए किराम हमारे साथ हैं और मौजू आज का भी बहुत स्पेशल है, अभी इंशाअल्लाह वकासा भी अनाउंस करेंगे, फिर गुफ्तगू भी रहेगी और आप लोगों की लाइव कॉल्स भी इंशाअल्लाह साथ साथ प्रोग्राम में शामिल करते रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही मुबारक वसल्लम व सल्ली अलैहि। सहर की पुरनूर सातों की झुरमट में नाज़रीन आज 14वां रोज़ा हम इख्तियार करने जा रहे हैं। खालिक अर्ज़ो समा का बेपनाह करम, उसका फ़ज़ल, उसकी रहमतें, उसकी इनायतों का सिलसिला जारी और सारी है। उसकी रहमतें इतनी उमड़ आई हैं कि हम हैं कि हम खामोश हो जाते हैं, हम हैं कि मगफिरत तलब नहीं करते, हम हैं कि रहमत तलब नहीं करते। उसकी रहमत का समंदर भी ठाठे मार रहा है, उसकी मगफिरत का समंदर भी ठाठे मार रहा है। रहमतें भी जारी हैं, मगफिरत भी जारी है, कि दोनों सिलसिले रब्बे कायनात के जारी और सारी हैं। कल का उनवान जो हमारा था पड़ोसियों के हकूक़ के हवाले से, उसी हकूक़ुल इबाद की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। हकूक़ औलाद, तरबियत औलाद, दोनों चीज़ें शामिल होंगी कि औलाद के हकूक़ क्या हैं और तरबियत औलाद की हमने कैसे करनी है। आज का उनवान भी हर घर का उनवान है, हम कोशिश करते हैं कि उन उनवानात को आपके सामने लेकर आएँ कि जिसका ताल्लुक हर किसी के घर के साथ है, हर किसी के घर के साथ है। और औलाद होती है इंसान की, जब शादी हो तो एक ही तमन्ना उसकी होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात औलाद की नेमत या रहमत अता फ़रमाए। शादी के बाद एक ही सोच इंसान को लाहिक होती है कि अल्लाह की ज़ात औलाद अता फ़रमा दे। उस औलाद के जिसको हमने दुआएँ लेकर हासिल किया है, उसके हकूक़ क्या हैं और उसकी तरबियत कैसे करनी है ताकि वो मुआशरे का बाअसर शहरी बन के अपनी ज़िम्मेदारी को सही अंदाज में निभा सके, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रोज़ाना सहर की ट्रांसमिशन का हुसन होते हैं हज़रत अल्लामा मारूफ़ आलमदीन अल्लामा साहिबजादा पीरजादा हफीज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब। अस्सलामु अलैकुम। खुश आमदीद अल्लामा साहब, शुक्रिया। उनके साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर सना खान रसूल, आलमी शोहरत याफ्ता दुनिया भर में, जिनका नाम एक हवाला है, जिनकी अपनी पहचान है, और पख्तूनख्वा का जो मारूफ शहर है, कैपिटल पख्तूनख्वा का शहर है पिशावर, ये पख्तूनख्वा के अव्वल नात खां हैं। और पख्तूनख्वा की में नात खानी की पहचान माशाल्लाह ये बहुत बड़ा नाम है। जनाब इमरान हसन कादरी साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं, आप सहर की ट्रांसमिशन का हिस्सा बने माशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से हमारी ट्रांसमिशन का, सहर की इन बाबरकत घड़ियों का बाकायदा आगाज़ क़िबला कारी साहब ने किया है। हमारी दावत पर आप भी तशरीफ़ लाएँ। हमारे बहुत ही मोहतरम कारी मोहम्मद इकबाल सैदी साहब, कारी साहब आपकी आमद का बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और बहुत खूबसूरत और अहसन अंदाज में बारगाहे रबूबियत में हदिया कलाम पेश करते हुए सहर की इन बाबरकत घड़ियों का बाकायदा आपने आगाज़ किया है। वजाहत की वकास साहब ने मौजू के हवाले से, और यकीनन बहुत अहम और बहुत स्पेशल टॉपिक आज का इंशाल्लाह गुफ्तगू भी रहेगी, और आप लोगों की कॉल्स जो हमें मिलती रहती हैं बज़ाहिर मतलब हम लोग प्रोग्राम में शामिल ना भी करें, लेकिन जो हमारी पीछे टीम बैठी है आप लोग जानते हैं कि आप उनको कॉल करके अपना सवाल नोट भी करवा देते हैं, बता देते हैं, वो हम तक पहुँच जाता है और हम अपने उलमा के सामने पेश कर देते हैं। वक्त को देखते हुए हमारी कोशिश होती है कि लाइव अगर वक्त मिल जाए तो फिर लाइव भी आपकी कॉल ख़ुद से मतलब हम यहाँ पर शामिल कर लिया करते हैं। तो इंशाअल्लाह आज भी ये मोहब्बतों का सफ़र जारी रहेगा, गुफ्तगू का आगाज़ होगा हज़रत अल्लामा हाफिज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब से। जी अल्लामा साहब, कल सैर हासिल गुफ्तगू हुई पड़ोसियों के हकूक़ के हवाले से, औलाद की तमन्ना शादी के बाद हर किसी की होती है और दुआएँ भी की जाती हैं, ताखिर हो जाए तो फिर जुम्मा हफ्ते इतवार कॉल्स भी आती हैं 9 से 10 बजे के, दुआ कर दें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात औलाद अता फ़रमाए। ये बहुत बड़ी नेमत है, इसमें कोई शक नहीं है। आप फरमाइएगा औलाद के हकूक़ क्या हैं और औलाद का सबसे पहला हक, पहला सबसे हक क्या है कि जो वालिदैन पर लाजिम होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया वकास भाई, आज आपने बड़े खूबसूरत इस टॉपिक का इंतखाब किया है
और यकीनन आप जितने भी टॉपिक लाते हैं जी वो सारे खूबसूरत होते हैं क्योंकि रिलेटेड होते हैं आवाम के साथ, आवाम के साथ, हमारे मुआशरे के साथ, हमारे इस नस्ल इंसानियत के साथ। बिल्कुल। और फिर ख़ास करके जो हुकूकुल इबाद का टॉपिक है, ये है ही बंदों का टॉपिक। जी जी। तो इन बंदों के टॉपिक में, हुकूकुल इबाद में, फिर आगे सब टॉपिक चलते रहते हैं। जैसे आपने कल हमसायों के हुकूक की बात की और उस पर हमने कोशिश की अपनी जिस अंदाज में भी डिस्कस करने की। हकीकत यह है, कुरान मजीद फुरकान हमीद में खालिक कायनात ने फरमाया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, के औलाद और माल जो है ये तुम्हारी आजमाइश है। यकीनन औलाद, कहीं अल्लाह औलाद दे के आजमाता है, कहीं लेके आजमाता है, कहीं माल दे के आजमाता है, कहीं माल लेके आजमाता है। जब इसको आजमाइश कहा गया कि वालम नमा अमवालकुम औलादुकुम फितना, ये दोनों चीज़ें तुम्हारी आजमाइश हैं। अब हकीकत ये है कि अगर जिनके पास औलाद है उन्हें अल्लाह ने औलाद दे के आजमा रहा है, ठीक है, जिनके पास औलाद नहीं है वो अल्लाह के हुजूर में दुआएं करते हैं, उन से अल्लाह औलाद लेके आजमा रहा है, या किसी को औलाद अल्लाह ताला फरमाता है और फिर बचपन में ही उनका विसाल हो जाता है, वो भी एक आजमाइश होती है। दूसरे मकाम पर कुरान मजीद में सूरत बनी इसराइल में खालिक ने फरमाया, बड़ी मशहूर आयत है, वकदा रब्बो का अल्लाह ताबुदू इल्ला इयाहु बिल वालिदैन एहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल्लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा वक़्फ़िद लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर रहमा वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये आयात इतनी खूबसूरत आयात हैं, इतनी खूबसूरत आयात हैं कि इनका जो ज़िक्र है और इन आयात में खालिक कायनात ने वालिदैन का ज़िक्र भी फरमाया है और औलाद का ज़िक्र भी फरमाया है। अब देखें, आप ने सब टॉपिक लिया कि औलाद के हुकूक क्या हैं। अगर औलाद के हुकूक हैं तो वो वालिदैन का फरीज़ा है जी। अगर वालिदैन के हुकूक हैं तो वो औलाद का फरीज़ा है, यानी एक का हक है और दूसरे का फ़र्ज़ है। जब बच्चा, जिस वक़्त बच्चे की विलादत होती है, बेटी हो या बेटा हो, तो उस वक़्त उसकी विलादत में जितने भी हैं वो अब बच्चे के हुकूक हैं, बच्चे के हक हैं। माँ बाप अपने फ़राइज़ जो है वो फ़राइज़ अदा कर रहा है। और जब बच्चा जवान हो जाता है और माँ बाप बुढ़ापे में चले जाते हैं, अब बच्चों के फ़राइज़ शुरू हो जाते हैं और माँ बाप के हुकूक शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक। और फिर ये साथ साथ भी, ये हुकूक और फ़राइज़ साथ साथ भी चलते रहते हैं गाहे बगाहे वक्त पे ये चलते रहते हैं। बिल्कुल ठीक। अब सवाल ये है कि बच्चों का पहला हक गया है जो हमारे वकास साहब ने किया है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक बड़ी मशहूर हदीस पाक है, वकास साहब, सरकार ने फरमाया कि हर पैदा होने वाला बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है, आगे डिपेंड कर रहा है उसके माँ बाप पर, वो उसे यहूदी बना दें, उसे ईसाई बना दें, उसे हिंदू बना दें, उसे मुसलमान बना दें, लेकिन बच्चे की तख्लीक, हर पैदा होने वाला बच्चा वो काफरों के घर में है, वो मुसलमानों के घर में है, वो फितरत इस्लाम पे है। अब फितरत इस्लाम पे पैदा होने वाला बच्चा, उसका पहला हक क्या है जी? पहला हक जो उलमा ने किताबों में लिखा है कि सबसे पहला हक कि माँ उसको गुसल दे। ठीक। पहला हक, क्योंकि अत्तहूरो शतरुल ईमान, अत्तहूरो निस्फुल ईमान। तहारत हमारा ईमान है, तहारत निस्फ ईमान है हमारा। मुसलमानों का इस्लाम के अंदर कोई अमल ऐसा नहीं है जो तहारत के बगैर हो। बिल्कुल ठीक। जब तक हम पाकीज़ा नहीं होंगे उस वक़्त तक हम किसी भी नेक काम का आगाज़ नहीं कर सकते हैं। बच्चे का पहला हक जब विलादत होती है तो फितरत इस्लाम पे आया बच्चा, इस्लाम के अंदर माँ का पहला हक है कि वो उसे गुसल दे।
जब गुसल देगी उसे तहारत देगी, तो गुसल के बाद फिर उसका अगला जो स्टेप है हम वो है कि बच्चे के कान में अजान दी जाए। ये एक इस्लाम की पहली अलामत है, निशानी है उसकी कि उसके कानों में अजान दी जाए। जब अजान दी जाए तो इससे पता चल जाएगा कि बच्चा जो फितरत इस्लाम पे पैदा हुआ था वो अब मुसलमान है। अल्लाह हू अकबर। वो अब मुसलमान है कि उसके दाएं कान में अजान पढ़ी जाए, बाएं कान में तकबीर पढ़ी जाए। कंफर्मेशन हो गई। हाँ, और फुकहा तो यहाँ फरमाते हैं कि किसी नेक बरगुजीदा बंदे से अजान दिलवाई जाए उसके कानों में, ताकि इस सोहबत का भी असर होता है, बिल्कुल बच्चे पर असरात होते हैं। तो बच्चे की विलादत का पहला हक जो माँ का है वो उसको तहारत, उसको गुसल देना है। अगला हक ये है कि हम होता ये है, और इसमें एक और भी बात है, एक बीमारी है उम्मुसयान जिसे कहते हैं। अक्सर होता क्या है कि ये बच्चों को लग जाती है और फिर बच्चे बड़े अलील हो जाते हैं, जिसको हम वो जटकी पंजाबी जुबान में सोकड़ा कोकड़ा भी कहते हैं। बच्चा सूख गया, बच्चा बड़ा वीक हो गया, कमज़ोर हो गया। जी जी। उम्मुसयान एक उम्मुसयान बीमारी है। अब ये लगती क्यों है कि हम बच्चा पैदा हुआ, चचा ने उठा लिया, ताया ने उठा लिया, मामू ने उठा लिया, दादा ने उठा लिया, हम उसके लाड़ प्यार में मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, लाड़ प्यार कर रहे हैं बच्चे के साथ, हम ये भूल गए कि हमने इसके कान में अजान देनी थी। वो कहा फरमाते हैं कि पहला स्टेप गुसल देने के बाद फौरी उसके कान में अजान दी जाए, ताकि उस उम्मुसयान बीमारी से बच्चा महफूज हो जाए। बिल्कुल ठीक। तो हम दो दो बाज़ दफ़ा तो हम अजान वैसे ही भूल जाते हैं, फिर दो दो तीन दिन के बाद हमें याद आती मतलब है। वो खुशी के आलम में, खुशी के आलम में हम भूल जाते हैं कि हमने ये बच्चा जो फितरत इस्लाम पे पैदा हो रहा है, हमने इसके कान में अजान भी पढ़नी है। ठीक। तो इस तरह उसके कान में अजान पढ़ी जाए, ताकि बच्चा जो है वो क्लियर डिक्लेयर हो जाए कि ये मुसलमान है और मुसलमानों के घर में पैदा हुआ है। ठीक। इसी तरह बच्चे के फिर आगे हुकूक जो हैं वो चलते जाते हैं, और आगे जाके फिर बच्चे के इस अजान के बाद फिर उसका अगला हक है कि माँ उसे दूध पिलाए। ये दूध पिलाना बच्चे का हक है, माँ उसे दूध पिलाए, ये भी उसकी तरबियत में आती है। फिर इसके बाद जो बच्चे का हक शुरू होता है कि बच्चा जो है उसको घर के माहौल के अदब व एहतराम सिखाए जाएं, घर से तरबियत, जैसे बच्चा जो है वो सबसे पहली जो उसकी दरसगाह है वो माँ की गोद है। जी। ये बच्चे का हक है। आज के दौर में आप तो माशाल्लाह प्रोग्राम करते रहते हैं, और अक्सर सवाल ये होते हैं हमारी औलाद नाफरमान होगी, हमारी औलाद बेहुदा बातें करती है, माँ बाप का एहतराम नहीं करती, वो सलाम नहीं लेती, वो ये हो गया वो हो गया, हम करते रहते हैं। हकीकत ये है कि औलाद का कसूर नहीं है, कसूर माँ बाप का है। तरबियत के जब आप बच्चों के इब्तदा में बचपन के उनके हुकूक ही पूरे नहीं करेंगे आगाज से ही तो फिर बच्चा जाके बड़ा होके वो असरात होते हैं, फिर वो नाफरमानियों की तरफ जाएगा। यहीं पे हम रुकते हैं कि माँ का हक बनता है कि वो बच्चे को दूध पिलाए। इस पे बात आगे मजीद बढ़ाते हैं, कलाम शामिल कर लेते हैं, नाते रसूल मकबूल या हम जो भी आप इसका भी इंतखाब आपने किया है हसन भाई, इमरान हसन भाई, वो सुनाई माशाल्लाह। हज़रत पीर नसीरुद्दीन शाह साहब का कलाम पेश कर रहा हूँ मैं। दिल में किसी को और बसाया न जाएगा, दिल किसी को और बसाया न जाएगा, इश्क़े रसूल पाक मिटाया मुहम्मद के इश्क की
मोहम्मद के इश्क की के दोज़ख के आस पास बिलाया न जाएगा, दोज़ख के आस पास बिलाया न जाएगा। और रोशन रहेगा दाग़े फिराक़े शहे उम्म, रोशन फिराके शहे उम्म। ये वो चराग है जो बुझाया न जाएगा, ये वो चराग जाया न जाएगा। और मक्ता सुल्तानी साहब देखिएगा शाह साहब ने क्या फरमाया के मानेगा उनकी बात खुदा हशर में नसी, माने खुदा हशर में नसीर के बिन मुस्तफा खुदा को मनाया न जाएगा, खुदा को मनाया न जाएगा। दिल में किसी को और बसाया न जाए। कलाम और खूबसूरत अंदाज़ आका करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश किया आपने। जेहलम से हमारे एक मेहमान सना खान तशरीफ़ लाए हैं जो सफ़ीर सुल्तानी, इंशाल्लाह इनको भी खुश आमदीद कहेंगे और अभी इनसे भी इंशाल्लाह कलाम पाक आका करीम की बारगाह में सुनने की सआदत हासिल करेंगे, गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे। और एक बहुत अहम चीज़ और नुक्ता जो अलावा साहब आपने बयान किया, मतलब वो विलादत के फौरन बाद जी बिल्कुल जो बच्चे मदर फीड पे जब हम पहुंचे थे, तो लामा साहब आज कल तो लड़कियां बचती हैं इन चीज़ों से कि मदर फीड ना करवाना पड़े, बच्चे का हक है, आपने फरमाया कुरान पाक में है, मगर कम कम ये मंजर दिखाई देता है, क्या कहते हैं आप? देखें यहाँ मैं एक मसला आपको बता देता हूँ, फर्ज और वाजब नहीं है जी। ठीक, माँ दूध पिलाए, लेकिन मुफ्ती अहमद यार खान साहब ने इसी दूसरे पारे में
इसकी वजाहत करते हुए आपने फरमाया कि फ़र्ज़ और वाजब नहीं है औरत दूध पिलाए, बच्चे का हक है, वो अगर अपने शौहर से उसका मुआवजा भी तलब करना चाहे तो वो कर सकती है। अल्लाह अब रहा कि अगर फ़र्ज़ और वाजब होता तो फिर बच्चे उमरा के बिफोर इस्लाम भी ये सिस्टम चल रहा था तो दाइयों को भेज दिए जाते थे, जिस तरह हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी दो साल हजरत दाई हलीमा के पास रहे और इसी तरह और दाइयों ने भी मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। पांच दाइयों का तो पीर साहब ने जिक्र फरमाया है जान नबी के अंदर। तो इसी तरह ये है कि वो दूध अगर अपना फीड नहीं भी औरत करती है तो दूध तो पिलाती है माँ, मकसद ये है कि माँ दूध तो पिलाती, वो अपने दूध का भी मुआवजा तलब करना चाहे तो शौहर से ले सकती है, लेकिन दूध तो वो फीड करती है। अब बाज़ दफ़ा चूँकि आजकल हमारे बच्चे मेजॉरिटी और मैक्सिमम जो है ना ये जो है वो सजीरियन केस होते हैं। जी जी, मतलब नॉर्मल केस बहुत कम है, अब तो पहले देहातों में होता था लेकिन अब देहातों में भी नॉर्मल केस की कंडीशन 80 से 90% अभी जो है वो यही रेशो। तो चूंकि एक रेशो बहुत ज्यादा केस है नॉर्मल की बजाय सजीरियन की तरफ चली गई है जी। तो इसलिए जब सजीरियन केस होते हैं तो साफ जाहिर है कि मामता है, माँ के लिए प्रॉब्लम तो है, तो डॉक्टर ही डायग्नोज बाज दफ़ा कर देते हैं कि आपने बच्चे को फीड नहीं करना, ये जो दूसरा दूध है वो बच्चे को पिलाया जाए। तो उसने दूध ही माँ ने पिलाना ना, तो माँ दूध उसे पिला रही है, वो अपना फीड करके पिलाए या दूसरा दूध पिलाए, वो माँ के दूध की अपनी एक तासीर है। तो अगर माँ दूध नहीं पिला रही तो वो दूसरा बाहर का दूध तो वो पिला रही है, तो इसलिए ये उस बच्चे का हक है कि वो दूध पिलाए। अब नाम की बात, आप नाम तो रख रहे हैं उसका। हाँ हाँ, ये आप थोड़ा सा आगे निकल गए थे आप। हाँ, ये हक है जी। जिस तरह पहला उसे तहारत देना उस बच्चे का हक है, फिर इसी तरह बच्चे के कानों में अजान पढ़ना उसका हक है, फिर अगला हक जो है वो उस बच्चे का नाम रखना है। जी बिल्कुल सही। और आजकल ये होता ये है कि हम नाम सोचते रहते हैं, सातवें दिन नाम सुन्नत है, रख देना चाहिए, अकीका उस बच्चे का कर देना चाहिए, बाल उस बच्चे के कटवा देना चाहिए। मतलब है कि ये सुन्नत, जब हम प्रोसेस इब्तदा से सुन्नत के मुताबिक हम चलेंगे ना, तो फिर मेरा ख्याल है कि उस बच्चे के जैसे जैसे हक अदा होते जाएंगे, वो हक हम उसके हक अदा कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में उन हकूक के साथ बच्चे की तरबियत भी हो रही है, ये तरबियत भी उसके साथ आने वाले लम्हात के लिए, आने वाले लम्हात के लिए बच्चे की स्टेप बाय स्टेप के वक्त पे उसको गुसल दिया गया और फौरी उसके पाक होने के बाद उसके कानों में अजान पड़ी गई, फिर उसका नाम जो है, हम नाम सोचते रहते हैं, हम किताबों में तलाश करते रहे, ऐसा नाम आए कि जो ख़ानदान में नाम ना हो, हालांकि ऐसा नाम नहीं, नाम वो रखना चाहिए जिसकी या तो कोई नस्बत हो या नाम का अच्छा माना निकलता हो। इसी चक्रों में दो हफ्ते नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जहाँ कहीं भी जाते थे तो नाम पूछते थे ना, अगर नाम का मानी अच्छा नहीं होता था आप नाम उसका तब्दील फरमा देते थे, इंसानों के भी। और इसी तरह अगर किसी इलाके का नाम अच्छा नहीं है, महल्ले का नाम अच्छा नहीं है, गांव का अच्छा नहीं है, जैसे आप हिजरत करके मदीना पा गए तो इसका नाम भी यसरब था, तो यसरब का माना है बीमारियों का घर, तो सरकार मदीना रहमतुल्लिल आलमीन ने सबसे पहला काम फौरी किया कि इसका नाम बदला, इसका नाम रखा मदीनतु नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मदीना तो वैसे अरबी में शहर को कहते हैं लेकिन मदीनतु नबी के अब नबी का शहर है, नाम बदल दिया उसका। तो नाम बच्चे का हक है कि उसका सातवें दिन तक नाम रख देना चाहिए और वो अच्छा नाम रखें और कोशिश करें कि नाम के साथ मोहम्मद जरूर रखें। तो उसमें साहब भी है मतलब कि वालिदा या वालिद या कोई खास ही रखे कि कोई भी फैमिली मेंबर मतलब जो नहीं, देखें कोई जरूरी नहीं है, कहीं ये नहीं है कि उसकी माँ नाम रखे या उसका बाप नाम रखे, इंतखाब नाम कोई भी कर सकता है। और अगर उसका नाम कोई बुजुर्ग रख दे, घर में अक्सर नाम बुजुर्ग वाला ना, खास बंदा, माँ भी बुजुर्गों में है, उसकी तो माँ है, बाप भी बुजुर्गों में है, दादा है, जहाँ जॉइंट फैमिली है वहाँ बच्चों के अक्सर नाम जो है ना खानदान के जो बुजुर्ग लोग होते हैं ना वो नाम रखते हैं। जी जी। तो नाम उसका ऐसा रखें जिस नाम का खूबसूरत और अच्छा माना, नामों की भी तासीर होती है, जितना नाम अच्छा होगा, जितना नाम ताकतवर होगा, उस नाम की तासीर उस बच्चे के अंदर आएगी, ये बच्चे का हक है।
फिर इसके बाद नाम भी उसका रख दिया है, उसका अकीका भी करना चाहिए। ये अकीका करने से भी उस बच्चे का जो है वो एक किस्म का एक सदका होता है कि वो एक ये आप स्टेप बाय स्टेप आ रहे हैं चूंकि, तो अकीके की भी वजाहत करके आप आगे बढ़ें कि किस तरह है, क्या मुख्तसर ताकि सारे मामला जो है वजाहत हो जाए। हाँ, अकीका ये है कि आप एक सदका है कि अगर बेटा है तो उसके दो बकरे हैं, ठीक है, अगर बेटी है तो उसके मतलब है कि एक बकरी है या बकरा है उसका आप कर दें, तो बेटे के दो हैं, वो जिस तरह हम विरासत में चल रहे हैं उसी तरह बेटे का अकीका भी है। तो अगर बेटा है तो उसके दो बकरे लें, खूबसूरत लें, सदके वाले ना लें, खूबसूरत बकरे लें, उसको ज़बह करें और उनका गोश्त आप पका के भी खिला सकते हैं, कच्चा भी खिला सकते, तकसीम वैसे भी गोश्त कर अच्छे सकते हैं, लें, ताजा अगर उसका गोश्त पका के आप लोगों को खिला दें तो वो भी ठीक है। ये उस बच्चे का एक सदका होता है, तो ये जो है ना ये फौरी देना चाहिए। तो वो अलाम साहब उसकी कोई रकम है मतलब कि इतने तक लेने या उसमें कोई भी नहीं, सेहतमंद लें, फरवा लें, ऐसा नहीं है कि वहाँ मदरसे के बाहर जो इतने 600 रुपए के बकरे होते हैं, देखें मजाक नहीं है। अल्लाह जब हमने अल्लाह के नाम पे देना ना, ये भी एक सदका है ना, अल्लाह के नाम पे दे रहे हैं, उस बच्चे का सदका है। इसीलिए जिस तरह हम वलीमा करते हैं, तुम वलीमा भी एक वो है तो बकरे ना, चाहे छोटे हैं, है तो बकरे जी, बकरे तो फिर ये है ना कि सवाब तो फिर वो अंडे का भी मिल जाता है जी, बस सवाब मिल जाएगा, सवाब तो मैं सवाब तो मिल जाएगा, अब उसकी उम्र ही पूरी नहीं हुई। हाँ, वो दो माह का है तो आप कहेंगे मतलब ये तो बकरा ही है, काबिल ही नहीं भी हुआ। कितनी उम्र होनी चाहिए बकरे की जी, कितनी उम्र होनी चाहिए बकरे की? एक साल तो होनी चाहिए उम्र, एक साल। ठीक ठीक, वो साल में चाहे इतना ही रहे लेकिन हो साल है, चाहे इतना ही हो लेकिन हो साल का नहीं, साल जब साल उम्र होगी तो इतना नहीं होगा। कुछ होते हैं ना वो टेडी बकरे होते हैं नहीं, वो नहीं टेडी, वो घरों में रहने वाले वो ठीक है उनका, लेकिन साल तो होनी चाहिए उसकी उम्र। तो जो अफोर्ड नहीं कर सकते जी वो क्या करें, जिंदगी के किसी मोड़ पर भी वो दे सकते हैं अकीका, वो तो वक्त मुकर्रर नहीं है। वक्त ये है कि आप सातवें दिन तो करें तो सुन्नत है, अगर आप नहीं कर सकते तो जिंदगी जब आपके पास तौफीक हो, दादा भी दे सकता है, आप किसी वक्त भी आप वो अकीका कर सकते हैं, जिंदगी के किसी मोड़ पर कर सकते हैं, इतनी रियायत है। जिनके वालदैन नहीं होते और दुनिया से चले जाते हैं वो खुद अपना अकीका कर सकता है बंदा? बिल्कुल कर सकते हैं, अल्लाह बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छा, इंसान अपना अकीका खुद कर सकता है, वो भी कर सकता है। जब इंसान अपना वलीमा करता है तो अकीका भी कर सकता है। देखो ना, माँ बाप ने नहीं किया, आपको पता चला है कि मे बी को उनके पास वसाइल ना हो तो नहीं किया है। अक्सर जो ना लामा साहब ऐसा भी होता है, वसाइल होते हैं ये तरजीहात में शामिल नहीं है, शौर नहीं है, शौर नहीं है वसाइल, या आप शॉपिंग करने जाना हो तो 25,000 की शॉपिंग करके आ जाएंगे इसी तरह ना। जिस तरह देखो अब गांव में जा रहे हैं ना, हम तो बचपन से निकले हुए अब देहातों में, अब पता चल रहा है कि वहाँ उशर का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। सही, लोगों को पता ही नहीं है, बिल्कुल पता ही नहीं है कि इस फसल का हमने उशर भी देना है कि नहीं। जिससे पूछता हूँ वो कहते हैं जी सिर्फ ज़कात का पता है बस, और पता ही नहीं। तो ऐसे ही है कि अकीके का भी नहीं लोगों को पता, बकरा कितने का आ जाएगा, बकरा तो लेकिन आप अकीके की बात करते हैं, वलीमा पहले करते हैं, वलीमे का नहीं पता जी। बिल्कुल ठीक, बरात देहातों में होता है कि पहले आ गई जनाब बरात, उसको खाना खिला दी, ये वलीमा हो रहा है जी, और उसके बाद जो है वलीमा, आप तो पढ़े लिखे बंदे आपको पता है कि वलीमा सदका किस चीज़ का है, ये भी आपको पता है। तो वो पहले जनाब अपने मेहमानों को बुलाते हैं, बुला के खाना खिला देते हैं, ये वलीमा, और उसके बाद बरात जो है वो जाती है। अकीके से हम आगे बढ़ें और फिर हाँ जो है वो ये भी दो बातें सामने आई हैं कि इंसान खुद भी अपना अकीका कर सकता है। जी बिल्कुल कर सकता है, और वालदैन की को तरगीब हम ये दिलाते हैं कि जहाँ बच्चों के लिए आप बड़ी बड़ी शॉपिंग करते हैं और बड़े इम्पोर्टेड और ब्रांडेड कपड़े खरीदते हैं, वहाँ पे अकीका भी जो ना कर दिया कर। ये इब्तदाई बच्चे के हक हैं जी, ये हमें करने चाहिए कि सबसे पहले बच्चे को गुसल दिया जाए, उसके कानों में अजान पढ़ी जाए, अजान पढ़ने के बाद फिर ये है कि उसका नाम रखा जाए, अच्छा नाम रखा जाए। माँ ने दूध तो पिलाना ही पिलाना उसे, कि वो माँ दूध अपना पिलाए या उसे फीडर के साथ पिलाए, दूध तो वो तो देखिए ना माँ है, वो माँ है, अगर दूध वो दूसरा भी पिलाती है तो माँ ने 9 माह बच्चे को अपने पेट के अंदर तो रखा है ना। इससे बड़ी फजीलत क्या है, क्या है? अब तीन ऐसी चीजें हैं, मैं पढ़ रहा था कि तीन ऐसी चीजें हैं
कि जिनकी वजह से वो हदीस है ना कि एक सहाबी आया और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह के मुझ पे सबसे ज़्यादा माँ बाप में से किसका हक है, तो आपने फरमाया तेरी माँ का है। फिर उसने अर्ज़ किया हुजूर इसके बाद फरमाया तेरी माँ का है, फिर उसने कहा हुजूर ने फरमाया तेरी माँ का है, फिर चौथी दफ़ा कहा कि अबू का तेरे जो है ना वो बाप का है। इसमें उलमा फरमाते हैं कि वो दो तीन चीज़ें उन्होंने बयान फरमाई हैं कि जो तीन चीज़ें जो बाप जो है इससे महरूम है कि बाप इन चीज़ों का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अब नौ माँ माँ जो है वो बच्चे को अपने बतन में रखती है, अपने पेट में रखती है, बाप तसव्वुर भी नहीं कर सकता। फिर जचगी की कैफियत जो है वो इस कदर शदीद होती है कि वो बाप तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ये माँ को पता है कि वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश से निकलती है। फिर तीसरा ये कि माँ उसे दूध पिलाती है, बाप तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तो ये तीन चीज़ें हैं उलमा ने फरमाई कि इन तीन चीज़ों की वजह से सरकार ने फरमाया कि तीन हक हैं तुम्हारे माँ के और चौथा हक फरमाया कि तेरे बाप। सुभान अल्लाह। तो इसलिए बच्चे जो हैं सब बच्चों की अगर तरबियत इब्तदा में की जाए तो ये तो वहाँ तक हम पहुँचे हैं। ये उम्र का वो हिस्सा है कि जब बच्चों को शौर नहीं है, बस बच्चों के लिए वालदैन उसका नाम भी रख रहे हैं, उसका अकीका भी कर रहे हैं, उसके नाज़ो नखरे भी उठा रहे हैं, ये वो ज़िंदगी का मरहला है जहाँ तक हम पहुँचे हैं। अब अक्सर ये इन्फेंट है ना, टोडलर है, प्री स्कूलर है, आगे फिर स्कूलर चला लेकिन वो चाहते हैं कि ये इन्फेंट और टोडलर में हम जा रहे हैं बेसिकली। उसका 0 to 1 और 1 to 2 है, ये एज है, ये इसमें हम जा रहे हैं। ठीक। तो इन्फेंसी में मतलब है कि ये इन्फेंट जो उसका बच्चे का इब्तदा बहुत सारी बातें कर लें क्योंकि उसके बाद फिर बहुत सारे नातों का सिलसिला शुरू हो जाना है, तो इसी जो है ना मामला में काफी आपसे बातें पूछ लिया जाए। जी पूछें जी आप। जी बिल्कुल। जो ना अब्दुल रहमान साहब, बच्चा यहाँ तक आपकी बात हम पहुँचे हैं कि नाम भी अच्छा रखा जाए, और नाम के बारे में लोग अक्सर सवाल पूछते हैं कि ये जो सहाबा कराम के नाम है या अहले बैत के नाम है, एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है, इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करके आगे बढ़ते हैं कि ये भारी नाम होते हैं, बच्चा बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये भी एक लोगों के यहाँ कॉन्सेप्ट है कि बहुत वजनी ना पाई जाना है, ऐ नाना रखो, इस बारे में क्या कहते हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये कॉन्सेप्ट एक वैसे ही डिक्लेयर हो गया है कि वो बड़े वजनी हैं साहब। अगर नाम अच्छा रखा जाएगा, उनकी निस्बत की वजह से रखा जाएगा, तो नाम वजनी तो नहीं होगा ना। नाम की वजह से नामों की तासीर तो है ना, कि अगर देखें ना आप हमजा रखते हैं तो हमजा की तासीर नहीं होगी, हैदर रखेंगे तो तासीर नहीं होगी, अली रखेंगे तो उसकी तासीर नहीं होगी। मैं वही अर्ज किया कि तासीर इसके अंदर शामिल होती है। मैं ये कहने का मकसद ये है कि लोग बड़े बड़े नाम नहीं रखते, मैं नाम में लेना भी नहीं चाह रहा कि यार ये बहुत वजनी नाम है, बच्चे के सूट नहीं करता बच्चे को। असल में ना लोग हमारे मुआशरे सोसाइटी के अंदर नाम टेढ़ा करके पुकारते हैं। अब अब्दुलरहमान नाम है, मुझे बताए कि इससे अच्छा कोई नाम है? कोई नाम है, कितना खूबसूरत अब्दुलरहमान नाम है। सहाबा कराम के नाम नहीं थे अब्दुलरहमान, अब्दुल्ला नाम है, कितना खूबसूरत नाम है। लोग समझते हैं मम्मी डैडी के, बिल्कुल ना। अक्सर ये नाम पूछते हैं ना हमसे भी, वो कहते हैं जी कोशिश करें कि दो हरफों में कोई नाम मिल जाए, दो हरफों में शॉर्ट दो या तीन हरफों में नाम मिल जाए तो ताकि वो ना आसानी हो बुलाने में, नाम टेढ़ा ना हो। ऐसी कोई बात नहीं है। नाम आप जितने सहाबा कराम के नाम थे, अब नाम अच्छे नाम थे, उनमें से आप कोई नाम इंतखाब कर सकते हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सिफाती नामों में से इंतखाब कर सकते हैं, अल्लाह के सिफाती नामों में से कोई नाम आप इंतखाब कर सकते हैं, और अपने नाम के साथ अगर आप मोहम्मद या अहमद लगा लें तो उसमें और खूबसूरती आ जाती है बहुत ज्यादा। होता ऐसे है कि वकास साहब के सवाल करने का मकसद, अगर नाम किसी ने रख भी दिया ना तो बच्चा बीमार हो गया, फिर वो हाँ, तो परेशानी ज़हन में रहती है, पता नहीं कि ये नाम की वजह से ऐसा हो रहा है। आए रोज केसेस आते हैं कि यार इनका नाम जो इतना भारी रख दिया है ना, इसलिए बच्चा बीमार है। ये हकीकत ये है कि हम हैं जहालत के दौर से आज भी नहीं निकले। वो जो जहालत का दौर था ना कि बिफोर इस्लाम के बच्चियों को जिंदा दरगोर कर देते थे, आज भी जहालत है। देखे ना कि जो है बेटा अगर पैदा होता तो हम कितनी खुशी मनाते हैं, ठीक है कि वो तुम्हारी अजमत है। अगर बेटा अजमत है तो बेटी रहमत भी तो है। देखें बेटी के पैदा होने पे लड्डू को नहीं तकसीम करता, बेटे के होने पे लोग जो है इतने लड्डू तकसीम करते हैं, मिठाइयों के ऑर्डर। आज भी वो बेटी पैदा होगी तो ताने शुरू हो जाते हैं उस बेचारी औरत को। अब मुझे बताएं
کہ اس کا کوئی قصور ہے اگر بیٹی پیدا ہوئی ہے اگر آپ سائنس پڑھیں اگر سائنس پڑھیں تو سائنس تو پھر بتا رہی کہ بیٹی کس وجہ سے پیدا ہو رہی ہے تو اپنا قصور جو ہے وہ تسلیم کوئی نہیں کرتا بیٹی اگر پیدا ہوئی بیٹی بھی اللہ دے رہا ہے بیٹا بھی اللہ دے رہا ہے دونوں اللہ کی عطا ہیں خوش ہونا چاہیے کالر ہمارے ساتھ ہیں عشرت بھٹی صاحب برے والا سے ان کو خوش آمدید السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھٹی صاحب وعلیکم السلام جناب ابو بکر صاحب وقاص صاحب اور محترم علامہ صاحب بسم اللہ بسم اللہ کیا حال ہے سر ٹھیک ٹھاک جی اللہ کا شکر جی ہم بڑا کرم بڑا کرم بڑا احسان جی ماشاء اللہ جی ہمیشہ کی طرح بہت اچھے پروگرام اور آج کا ٹاپک بھی بہت اچھا ہے جی تو میں نے علامہ صاحب سے یہ گزارش کرنی تھی جی کہ کچھ لوگ بچوں کا نام محمد محمد رکھ دیتے ہیں ٹھیک ہے تو کیا یہ نام رکھنا چاہیے صرف محمد کی بات کر رہے ہیں صرف محمد بالکل ایسے ہی صرف محمد یہی کہہ رہے ہیں ایسے ہی ٹھیک ہے ٹھیک ہے صرف محمد انشاءاللہ ہم آپ جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ پہلے نام محمد یا علی یا کوئی بھی نام رکھا جائے صاحب تو باعث برکت ہے تو کچھ لوگ ہیں جو اکیلا نام جو ہے نا جی محمد رکھ دیتے ہیں ٹھیک ہے اکیلا نام محمد تو جی آپ کا سوال پہنچ چکا ہے بھٹی صاحب ماشاءاللہ آپ برے والا میں ہیں تو ابو بکر صاحب کا جملہ ہے کہ دیکھ بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں دونوں آپ کام کر رہے ہیں پہ سن رہے ہوتے ہیں اور کوئی نور پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جناب ان کا جواب بھٹی صاحب دیکھیں اس میں رکھنے میں حرج تو کوئی نہیں ہے جی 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 محمد بن ابی بکر بھی ہے تو نام تو اگر سیرت کی کتابوں میں آپ پڑھیں تو خالی محمد رکھے گئے وہ اس عوض میں سوال ہے نا جی کہ وہ نام بگاڑ جو لوگ دیتے ہیں پھر مطلب اگر جو پکارنے والا لیکن میں گزارش کروں گا عرب دنیا میں محمد نام بہت رکھا جاتا ہے ہمارے یہاں کلچر ہوتا ہے لیکن وہ جب نام رکھتے تھے تو آگے بن لگا کے نا تو آگے جس طرح ابن محمد بن ابی بکر ہے اور امام محمد ہیں جی جی دیکھیں محمد عرب میں بہت رکھا جاتا ہے بہت زیادہ نام رکھا جاتا ہے تو ہمارے تاریخ اور ہماری سیرت کی کتابوں میں یہ چیز موجود تو ہے رکھا جاتا ہے لیکن اگر احتراماً آپ نام کوئی اچھا سا رکھیں اس کے ساتھ اصول برکت کے لیے محمد رکھ دیں تو یہ زیادہ بہتر ویسے نام تو عرب دنیا میں قصی بھی رکھا جاتا ہے بالکل کوئی نہیں ہے رکھا جا سکتا ہے لیکن ادب و احترام بھی لازم ہے جی سلطانی صاحب سفیر سلطانی صاحب یہ بھی ہمارے ہم نام جو ہے سلطانی کے حوالے سے ان سے کلام سنتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدالستار نیازی صاحب کا ایک لکھا ہوا بہت خوبصورت کلام پیش کر رہا ہوں مانگنے کا شعور دیتے ہیں مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں اور مانگنے والا ہو اگر کوئی جام ذکر رسول انور
भर के जाम ज़िक्र रसूल अनवर के रूहो दिल को सरूर दे जितना रबे गफूर देते हैं जितना रबे गफूर दे को सब कुछ हजूर देते हैं हमको सब कुछ हजूर देते हैं मांगने शऊर देते हैं जो भी मांगो हुजूर देते हैं जो भी मांगो हुजूर देते हैं आका अलैहिस्सलाम की बारगाह ही आलिया में बारगाह अरफा व आला में हदीए नात पेश कर रहे थे। सुल्तानी साहब यहाँ पे नाज़रीन वक्त हुआ है ब्रेक का, हम आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद, रहिएगा हमारे साथ। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर कोहिनूर पर सहर की ट्रांसमिशन एहतराम रमज़ान आप लोग देख रहे हैं। हज़रत अल्लामा हफीज़ुल्लाह सुहरावर्दी साहब से हमारी गुफ्तगू जारी थी और अभी हमें ब्रेक में ज्वाइन किया है मुमताज़ व मोहतरम आलम दीन मज़हबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा पीर शफात रसूल साहब ने पीर साहब को खुश आमदेद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम करेंगे पीर साहब आपको और रमज़ान में आज चूँकि पहले दिन हमारे मेहमान आप बने हैं
आपको रमज़ान की भी मुबारकबाद पेश करेंगे और तरबियत औलाद के हवाले से जो हमारी गुफ्तगू जारी है हम उसी को कंटिन्यू करेंगे वक़ास साहब इंशाल्लाह, और हमारे जो आका करीम के सना खान जो मेहमान हैं वो भी हमारे साथ हैं इंशाल्लाह, वो भी अपने अपने वक्त के मुताबिक आका करीम की बारगाह में इंशाल्लाह अपनी हाजिरी जो है वो पेश करते रहेंगे। जी सब हुकूक औलाद और तरबियत औलाद को आज हमने मौजू बनाया है। आप इब्तदाई कलमात बयान कीजिए पीर साहब से, जो हमारी बात हो रही थी उन्होंने नाम बच्चे का जो पैदा हो उसका नाम रखा जाए, अकीका किया जाए। अब आप फरमाएगा कि बच्चों के जो पहले हुकूक हैं जब बच्चा पैदा होता है, इस हवाले से आप बात कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तरबियत औलाद जो लफ्ज़ है इसका माना है औलाद की तरबियत। तरबियत में अगर लफ्ज़ ते को आप हटा दें तो बाकी बचता है रब। दोनों ते को निकाल दें, आखिरी जो ते है वो ते उसे तो भी निकालनी पड़ेगी। वो जो ते है वो तो मस्तरिया है जी जी। दूसरी जो पहली ते है वो बाप तफील की ते है, और जो या है बीच में। अब दरमियान में लफ्ज जो असल जो लफ्ज है यानी रब का मतलब ये कि तरबियत है सलासी मजीद फी, ठीक है, बाप तफ़ील। तो असल जो हरूफ होते हैं वो सलासी मुजर्रद में देखे जाते हैं, तो सलासी मुजर्रद में जो लफ्ज़ बनते हैं वो बनता है रब्बा। और रब्बा का जो लफ्ज़ है उसमें बे मुशद्दद होने की वजह से वो दो शुमार होते हैं, ठीक है। और अगर उसको आप उसको भी मिनहा कर दें तो बाकी लफ्ज़ बनता है रब जी। तो असल तरबियत में जो लफ्ज़ निकला वो रब निकला। तो तरबियत औलाद का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जिस तरह इरशाद फरमाया कमा रब्बयानी सगीरा, कि इन आयात को सामने रख के उलमा ने ये फ़ैसला किया कि ला मकानों में जो रब है वो अल्लाह है और मकान में जो रब हैं वो माँ बाप हैं। अब तरबियत का अगर आप लफ्ज़ देखें तो इस लफ्ज़ जब रब से हमने इसको माखूज किया तो अब हमें लफ्ज़ रब के माना को समझना होगा। तो रब कहते हैं किसी चीज़ को परवान चढ़ाना, नेस्त से हस्त करना, और हस्त जब हो जाए वजूद में आ जाए तो फिर उसे दर्जा बदर्जा नीचे से ऊपर ले जाना, हकारत हकीर से अजीम बनाना, सगीर से कबीर बनाना, जाहिल से आलिम बनाना, गैर महज़ब से उसे महज़ब बनाना। यानी अल्लाह को रब क्यों कहते हैं? अल्लाह को रब इसलिए कहते हैं कि जब वो किसी चीज़ को वजूद देता है तो वजूद देने के बाद उसे परवान चढ़ाता है। जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान पाक में एक बच्चे के तख्लीकी मराहिल का ज़िक्र किया है कि पहले वो नुतफ़ा होता है, उसके बाद फिर वो लोथड़ा बनता है, लोथड़े के बाद फिर वो उसमें हड्डियाँ पैदा हो जाती हैं, जब गोश्त और हड्डियाँ बन जाती हैं तो उसमें शक्ल और सूरत नहीं होती, फिर अल्लाह ताला उसको मुखल्लका उसको तख्लीक करता है उसमें। अब माँ के पेट के अंदर है तो जिस जिस चीज़ की उसे ज़रूरत है वो दे रहा है, इसलिए रब कहलाता है। माँ के पेट से जब बाहर आता है तो फिर भी हकीकी रब वो है, लेकिन मजाजी रब अल्लाह ताला ने माँ बाप को कहा। अब माँ बाप अल्लाह ताला के बाद, अब एक बच्चा पैदा होता है, अब अगर माँ बाप उसका पहलू ना बदलें तो वो करवट नहीं ले सकता, बिल्कुल ठीक। अगर उसके मुंह के ऊपर कोई कपड़ा आ जाए तो वो उसे हटा नहीं सकता, सांस घुट के मर भी सकता है, गर्मी सर्दी से उसको कोई नहीं बचा सकता। माँ अपने सीने से उसको दूध पिलाती है, फिर उसको अपने सीने की गर्मी दे के उसको सुलाती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जब परवान चढ़ता है फिर उस उंगली पकड़ के उसको चलना सिखाती है, फिर उसकी तरह तोतली ज़ुबान में उसे फिर तोतले अंदाज से बोलना उसको सिखाती है। अल्लाह। तो रब का माना होता है कि जिस वक्त नश्वो नुमा पाने वाली शय को जिस वक्त जिस चीज़ की ज़रूरत हो उसे देना, उसे मुहैया करना ताकि वो अपना इर्तिका और नश्वनुमा कर सके। सही। अब उसमें दो निज़ाम हैं, एक उसमें निज़ाम है फितरी और एक है कस्बी निज़ाम।
आपने बच्चे की तरबियत करनी है, एक फितरी निज़ाम है, अल्लाह ने माँ के सीने में दूध उतार दिया है, उसके दिल में शफ़क़त और मोहब्बत का एक समंदर मौजन कर दिया है। अगर माँ के पेट में, बाप के दिल में अगर उसके लिए मोहब्बत और प्यार ना हो तो तरबियत नहीं कर सकते। अब जब तरबियती मराहिल, ये अल्लाह ताला ने एक फितरी निज़ाम माँ बाप के साथ जोड़ दिया है, जिसको आप मोहब्बत कह लें, मुद्दत कह लें, प्यार कह लें। अब एक कस्बी निज़ाम है बच्चों को पालने के लिए, मसलन उसमें आपने उनको अख़लाक सिखाने हैं, आपने उनको बड़े और छोटे का अदब सिखाना है आपने उनको, और उसके साथ साथ आपने अपने रिस्क के हलाल में से निकाल के उनको गर्मी सर्दी के कपड़े देने हैं। ठीक। जब वो पढ़ने के काबिल हो जाएं तो फिर उनको आपने किताब देनी है, और फिर उनको स्कूल जाकर दाखिल कराना है। फिर ये स्कूल ले जाने और स्कूल लाने, ये जो एक मरहला है मशक्क़त का, ये चंद सालों पर नहीं मुहित बल्कि माँ बाप की आधी ज़िंदगी पर ये मुहित होता है। ठीक। तो ये जो तरबियत है माँ बाप की, ये एक जो फितरी निज़ाम है वो तो अल्लाह ने मुहैया कर दिया। अब इसका जो कस्बी निज़ाम है, उस कस्बी निज़ाम को हमने उसकी वही की रोशनी में, उसकी हिदायत की रोशनी में हमने उसे पूरा करना है। बिल्कुल सही। और जब बच्चा शुरूर की हद तक जाएगा तो उस वक्त तरबियत कैसे होगी बच्चे की? उस वक्त तरबियत होगी माँ बाप के किरदार से। बिल्कुल ठीक है। अहम पीर साहब आपने बात की है, कस्बी तक हम बात को रखेंगे, इससे आगे बात का सिलसिला बढ़ाएंगे। एक कलाम शामिल करते हैं। इमरान हसन कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जनाब। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। जिक्र है आपका कितना सुहाना या रसूल अल्लाह, जिक्र है आपका कितना सुहाना या रसूल अल्लाह। बिना देखे फिदा है सब, बिना देखे फिदा है सब जमाना या रसूल अल्लाह। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। शबे मेराज रब ने ये बताया है जमाने को, शबे मेराज रब ने ये बताया है जमाने को, कि तेरे चलने से चलता है, तेरे चलने से चलता है जमाना या रसूल अल्लाह। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। दीवानों इश्क से हर दम पुकारो या रसूल अल्लाह, दीवानों इश्क से हर दम पुकारो या रसूल अल्लाह। अजल से है गुलामों का, अजल से है गुलामों का तराना या रसूल अल्लाह। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। करीम अपने करम की भीख दे डालें फकीरों को, करीम अपने करम की भीख दे डाले फकीरों को, क्योंकि सखी है आप का सारा,
अखी है आपका सारा घराना या रसूल अल्लाह, सखी है आपका सारा घराना या रसूल अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभानअल्लाह जनाब। इमरान हसन कादरी साहब पिशावर से तशरीफ लाए हैं और खूबसूरत अंदाज में आक़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदीये नात पेश कर रहे हैं। अलामा साहब फरमाइए कि जिससे पीर साहब बात को यहाँ तक पीर साहब ने पहुँचाया है कि अगला जो मरहला होता है औलाद की तरबियत का, वो वालिदैन का किरदार सामने होता है। बच्चे वालिदैन को देखते जाते हैं, उनके अमल को देखते जाते हैं, वैसे बनते चले जाते हैं क्या? देखें, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि बच्चे की जो पहली तरबियत गाह है और पहली दर्स गाह है वो माँ की गोद है। अब देखें ना कि जो इंटरनल घर का माहौल है, जो बच्चा वहाँ से तरबियत हासिल करेगा वही जाके आगे फिर बाहर जब माहौल में जाएगा तो उसके असरात हो गए। घर में माँ का, माँ जो है या बाप जो है, ये एक रोल मॉडल हैं बच्चे के लिए कि वो ऐसी तरबियत करें बच्चे की कि, क्योंकि बच्चा अभी वो बाहर नहीं निकला, अभी वो छोटा है, साल है उसकी उम्र, 2 साल है, 3 साल है, मतलब आजकल जो बाहर बच्चे की जब उसने प्री स्कूलर होना है तो कम से कम 3 साढ़े 3 साल की उम्र तो है बच्चे की स्कूल में जाने के लिए। तो इसलिए माँ बाप जो हैं उनका जितना किरदार अच्छा होगा, रोल मॉडल होगा, जितना उनका अखलाक अच्छा होगा कि किसी को अच्छी ज़ुबान के साथ वो बच्चे को बुलाएं और एक दूसरे का अदब अदब व अहतराम जो है, अब मियाँ बीवी की अपनी गुफ्तगू है ना, जो अक्सर होता है कि बच्चों के बिगाड़ में मियाँ बीवी का अपना बड़ा किरदार होता है। बिल्कुल ठीक कि अक्सर हमारे घर में मियाँ बीवी उलझना शुरू कर देते हैं, बच्चे बैठे होते हैं, ऐसी गुफ्तगू करते हैं, वो बच्चे बड़ा उससे असर लेते हैं। फिर एक हमारे घरों में झूठ की फरामानी जब होती है, बच्चे उससे भी असर लेते हैं। तो इन चीज़ों से फिर हम अखलाक के साथ गुफ्तगू भी नहीं करते हैं, मतलब एक नाम बिगाड़ के हम गुफ्तगू करते हैं। तो पहली तरबियत गाह, पहली दर्स गाह बच्चे की वो माँ की गोद है। जब उसने परवरिश लेनी है और घर के माहौल से सीखना है, फिर जब घर से वो बाहर निकलता है बच्चा और माँ बाप ने अच्छी तरबियत उसकी कर दी है, उसका अच्छा नाम रख दिया है और उसको स्कूल की तरफ बच्चे ने मूव करना है, फिर होते हैं हमसाए, पड़ोस में रहने वाले लोग, इर्द-गिर्द के लोग, इर्द-गिर्द के लोग जिसको आप सोसाइटी कहते हैं या करीब का मुआशरा कहते हैं या मोहल्ले का माहौल है, मतलब है कि घर के इंटरनल माहौल से अब वो एक्सटर्नल माहौल बाहर जा रहा है, तो बाहर का माहौल भी उस पर असरअंदाज होता है। तो इसलिए अगर पहला माहौल अच्छा है घर में और माँ बाप ने बड़े अदब व एहतराम उसको तरीके और सलीके के साथ उसे सिखा दिया है, अच्छी गुफ्तगू उसे सिखाई है, उसे फिर ये भी है कि हम ये भी बच्चे का एक हक है कि हम दीन की बातें उसे सिखाएं। जब बच्चे नाफरमानी की तरफ जाते हैं ना तो फिर माँ बाप परेशान हो जाता है कि बच्चा नाफरमान भी, हमने बच्चे को दीन तो सिखाया ही नहीं है, बच्चे को हमने कुरान पढ़ना नहीं सिखाया, बच्चे को बच्चा अभी बोलना, अभी 1 साल की उम्र है और 1 साल की उम्र में तकरीबन बच्चा 2 या 3 लफ्ज़ जो है, जो माहिरे नफ्सियात ने इसकी कैलकुलेशन की है कि 3 लफ्ज़ तकरीबन बच्चा सीखता है, तो वो मम्मी डैडी तो हम उसे सिखा देते हैं इंग्लिश के लफ्ज़, इंग्लिश के लिए हम पहला ज़ुबान पे लफ्ज़ ही हम उसे ये कहते हैं। बच्चे की तरबियत में दीनी माहौल बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। 1 साल के बच्चे को क्या दीन की माहौल सिखाना है जी? 1 साल के बच्चा अगर 3 लफ्ज़ भी सीखता है तो 3 लफ्ज़ों में भी आप दीन तो सिखा सकते हैं ना, उसे बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ा सकते हैं, उसे अपनी माँ का नाम अच्छी तरह बता सकते हैं, बाप का नाम बता सकते हैं। फिर 1 साल में बच्चा जो है वो तुम्हारे किरदार जो हम कर रहे हैं, देखें अगर वो बोल नहीं सकता है और वो उसके अंदर इतनी गुंजाइश नहीं है तो वो चलने फिरने तुम्हारे तौर तरीके वो तो बच्चा लर्न कर रहा है ना, चाहे 1 साल का ही है,
हम आंखों से इशारे करते हैं, बच्चा वो भी देख रहा है, हम किसी को बुलाते हैं, बच्चा देख रहा है, समझ। अगर उसमें इतनी ताकत नहीं है, उसमें लर्निंग प्रोसेस का, इतना लर्न करने का उसमें अगर वो ताकत नहीं है, तो बच्चा देख तो रहा है कि मेरे घर वाले क्या कर रहे हैं। आफ्टर ऑल इब्तदा से जितनी जितनी उसका ये कंप्यूटर जो है, जितना जितना वो सीखेगा या उसमें ताकत होगी या सकत होगी, उसके मुताबिक तो वो लर्न करेगा। लेकिन जब वो साल से आगे वो बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे मतलब बच्चा पैदा हुआ है, तो वालदैन जो है वो अलर्ट हो जाए कि इसको बहुत कुछ हमने सिखाना है, अपनी जो कमी कुताही को छोड़ दे सब कुछ को। देखें, कमी कुताही तो वैसे ही छोड़ देनी चाहिए, वैसे होता है ना कि नेचुरल चीजें भी होती हैं, ये जरूरी नहीं है। अच्छा, वैसे ही हमें कमी कुताहियां तो बीइंग द मुस्लिम हमें छोड़ देनी चाहिए। हाँ। कि हम देखें ना, ये तरीका है कि हम किसी को बात करते हैं, हम नाम बिगाड़ के उसका ना बुलाएं, हम अच्छे तरीके से गुफ्तगू करें। यही गुफ्तगू है ना, इसको अच्छी भी बना सकते हैं, यही गुफ्तगू हम बुरी भी बना सकते हैं। बिल्कुल बढ़िया। हम अपने बात की, फिर सब आप फरमाएगा कि फितरी प्रोसेस से गुजरने के बाद, कस्बी मरहले से गुजरा, अब जो आप फरमा रहे थे कि वालदेन के किरदार से बच्चा सीखेगा, तीसरा मरहला जो आया, इस पर आप बात करना चाहते हैं, फरमाइए। आज दुनिया में जो रोल मॉडल सोसाइटी है वो वेस्टर्न सोसाइटी है। अल्लाह, इस मानों में ये थोड़ी वजाहत चाह रहा था, ये बता दें, इस मानों में कि हमारे पास एक अच्छी सोसाइटी के लिए जितने अखलाकियात का जिक्र है वो हमारे पास सिर्फ किताबों में मौजूद है। हमारी सोसाइटी में हमारे दीनी, कुरानी, इस्लामी अखलाकियात की कोई झलक नहीं है। उसको आप देख लें, हमारे घरों का माहौल, उसमें लड़ाई और झगड़े और बदतमीज़ी, घर से बाहर निकलें तो सड़क पर लड़ाई, धोखा, फ्रॉड, मकारियाँ, झूठ। क्या ऐसे माशरे को हम कह सकते हैं कि इसमें कुरानी या इस्लामी अखलाकियात की झलक मौजूद है? अब जो माशरती अखलाकियात का ज़िक्र कुरान ने किया है, उसमें से आप यूँ कह लें कि 99% वो अखलाकियात वो वेस्टर्न सोसाइटी ने अपना लिए हैं। बिल्कुल ऐसे हमारे यहाँ एक अजीब सी एक रविश चल चुकी है कि हम मगरिब दुश्मनी में, हम उनकी खूबियाँ जो हैं उनको बयान करने से भी कतराते हैं। बिल्कुल ठीक। और हुब्बे मशरिक में हम जो हमारे ऐब होते हैं हम उन्हें भी खूबियाँ बना के बयान करते अल्लाह हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये एक फितरी अमल है, अपना अच्छा लगता है गैर इस सवाल से भी आप इस एंगल से? वो ठीक है, लेकिन क्योंकि आप और हम लोग जी नब्बाज हैं, मुआलिज हैं, तो नब्बाज का काम ये होता है कि नब्ज़ देखने के बाद सही इलाज सही नुस्खे के साथ करे। हमारे यहाँ हर आदमी बैठा हुआ है, सहाफ़ी भी, एंकर भी, एक्सपर्ट भी, उलमा भी, मशायख भी, कि हम बहुत बड़ी कौम हैं। भाई, बहुत बड़ी कौम कहने से नहीं बनती, बड़ी कौम फिक्र से, इल्म से, अमल से और अखलाक से बनती है। अगर ये चारों चीज़ें हमारे अंदर मौजूद हैं तो हम यकीनन बड़ी कौम हैं। अगर इन चारों में से कोई चीज़ भी हम में मौजूद नहीं है तो फिर हम बड़ी कौम कैसे हो गए? बड़ी कौम नहीं बन सकते हैं। तरबियत औलाद पे आए, खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस कुरान की वजह से कुछ कौमें उरूज पाएंगी और इसी कुरान की वजह से कुछ कौमें जवाल पजीर होंगी। साहबा ने पूछा, हजूर इसका क्या मतलब है? फरमाया, तुमने कुरान नहीं पढ़ा कि अल्लाह कहता है युदिल्लु भी कसीरा वयादी भी कसीरा, कि इसी कुरान को पढ़ के लोग गुमराह होंगे, इसी कुरान को पढ़ के बहुत सारे लोग हिदायत पाएंगे। मतलब क्या कि जो कुरान को अपनाता जाएगा वो अजमत की मंजिलें तय करता जाएगा, और जो कुरान को छोड़ता जाएगा वो जिल्लत और पस्ती में गिरता जाएगा। अब यूरोप में, मैं इसलिए मैंने बात शुरू की थी, वहाँ पर बच्चे की तरबियत मजहबी इदारे नहीं करते हैं। बकौल आप यहाँ भी सुनते रहते हैं कि वहाँ चर्च में जाते ही कोई नहीं है। ये एक मिसाल आप भी सुनते हैं ना, हमारे यहाँ हर सकालर उठ के ये बात करता है कि जी हमारे मस्जिदें भरी हुई हैं, उनके चर्च खाली हैं। भाई, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि उनके चर्च खाली हैं, हमारे मस्जिदें भरे? बात कमियत की नहीं होती, बात कैफियत की होती है। आप, मैं 200 जुमले बोल देता हूँ, आप 10 जुमले बोलते हैं, लेकिन आपके जुमलों में मानवीय ज़्यादा हो तो आपके 10 जुमले मेरे 200 जुमलों पर भारी हैं। ठीक।
भेड़ें जितनी भी हों उन पर एक शेर ही हब काफ़ी है उन पर। अब वहाँ पर मजहबी इदारे नहीं तरबियत करते, वहाँ तरबियत बच्चे की कौन करता है? उनके घर, फिर उसके बाद स्कूल। यहाँ भी तो पीर साहब घर और स्कूल ही है ना? नहीं, हमारे यहाँ मजहबी लोगों का यहाँ एक बड़ा अमल दखल है सोसाइटी में। अमल दखल तो है, लेकिन वो कुछ अपनी सोच से भेजें कुरान पाक पढ़ने के लिए, वो अगला मरहला आ जाता है ना। तीन चार पाँच साल के बच्चे को कौन भेजता है मदरसे? मैं इसको दूसरी तरह लेता हूँ। मसलन हमारी मस्जिद में वाज नसीहत खिताब और तकरीरें तो होती हैं ना, ये भी एक तरबियत का हिस्सा है ना। वो तो होती रहेंगी, वो तरबियत का हिस्सा है ना, होती रहेंगी। मैं वही कि वहाँ पर तरबियत माँ की गोद यानी घर का माहौल और घर के बाद उस्ताद। आप खुद तजिया करें, आप भी यहाँ रहते हैं, मैं भी यहाँ रहता हूँ। हमें इंसाफ और हक के साथ इस कौम को हिदायत का रास्ता दिखाना चाहिए। हमारे घरों में लड़ाई झगड़े और बदतमीजी, खुद माँ बाप बच्चों को झूठ बोलना सिखाते हैं, खुद माँ बाप बच्चों को सिगरेट पीना सिखाते हैं, नशा करना सिखाते हैं, बड़ों के साथ बदतमीजी करना सिखाते हैं। हमारे यहाँ जितने दामाद हैं इल्ला माशा अल्लाह कि जिनको कोई दीन की समझ या कोई अकल हो, वो अपने ससुराल वालों को इंसान समझ ले तो ठीक है, वरना हमारे यहाँ अक्सरियत जो है दामाद अपने ससुराल वालों को इंसानी फैमिली नहीं समझता, और उसका रवैया गुफ्तगू अंदाज इस किस्म का, और बिलखसूस अब रमज़ान आ रहा है, रमज़ान के बाद ईद है, रमज़ान में हम बैठे, ईद आएगी, ईद पर बच्चों को खुद बाप सिखाता है कि तेरे मामे ने क्या दिया है, तेरे नाने ने क्या दिया है, और इन्हीं बातों पर घरों में लड़ाइयाँ हो रही हैं। देखिए अब जब ये माहौल आप घर में रखेंगे, ये माहौल घर में रखेंगे तो बच्चों की तरबियत कहाँ से होगी? वहाँ से निकल के आप स्कूल में छोड़ते हैं। अरे बस स्कूल में पढ़ाने वाले भी तो आप और मैं ही हैं ना। जब हम घर में अपने माहौल को ठीक नहीं रखते तो स्कूल में बैठा हुआ टीचर उस्ताद प्रोफेसर लेक्चरर वो पहले तो बच्चों को टाइम ही नहीं देता। बिल्कुल ठीक, उसने साइड बिजनेस शुरू किए हुए हैं, फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए आएगा और चला जाएगा। معاشرے کا المیہ اپنے بیان کیا تو کیا بچوں کو یورپ بھیج دیں پھر پیدا ہونے کے بعد؟ نہیں یورپ کیوں بھیجیں؟ جی جی ویسے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ مدینے والے کے نظام کو لائیں نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو ریاستی عمل ہو جائے گا نا، ریاست نے اور ہم نے خود لے کر آنا ہے، ہم نے خود نظام لے کر آنا ہے، اور بہت ساری فیملیز میں ہے بھی، اتنی مایوسی بھی نہیں ہے، ہے اکثریت یو کین سے آپ کہہ سکتے ہیں، مگر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو تربیت بڑے اچھے انداز میں کرتے ہیں۔ دیکھیں وہ کچھ تو ہوتے ہی ہیں نا، جی ہوتے ہی ہیں، وہ تو میں انکار نہیں کر سکتا، بہت کچھ ہوتے ہیں وہاں، یہ کچھ بھی ہوتے ہیں، یا تھوڑے تو ہوتے ہیں، جی اس کا تو انکار ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کسی معاشرے میں اکثریت گناہگار ہوں تو اللہ کے قانون کے مطابق وہاں کچھ نہ کچھ نیکوکار ضرور ہوں گے۔ سوال یہ ہے کہ معاشرے میں ہماری اس نئی نسل کو سنبھالنا کس نے ہے، سنوارنا کس نے ہے؟ اس کے لیے دو ہی اکائیے ہیں، ایک ہے ماں باپ کا گھر اور دوسرا ہے تعلیمی ادارے۔ جو گھروں میں لوگ موجود ہیں وہی تعلیمی اداروں میں ہیں۔ ہم اخلاقی طور پر انتہائی زوال کا شکار ہیں، اور ایک تو ہے زوال، دوسرا ہوتا ہے کہ احساس ہی زوال نہ ہو، مطلب آپ کو بیماری ہے، میرے سمجھانے کے باوجود آپ کو احساس ہی نہیں ہو رہا کہ آپ بیمار ہیں، نتیجہ کیا ہوگا کہ آپ اپنی بیماری کو بڑھا بیٹھیں گے۔ افسوس اس بات پر نہیں کہ ہم اخلاقی گراوٹ کے شکار ہیں، افسوس اس بات پر ہے کہ ہمیں اس اخلاقی گراوٹ کا احساس دلانے والا کوئی نہیں ہے، ہمیں کوئی بتانے والا کوئی نہیں ہے، ہمیں تو نغمے سنائے جاتے ہیں کہ ہم بڑی قوم ہیں، ہم بڑی، یہ بڑی قوم ہے کہ کھجوریں جو روزے داروں کے لیے ہیں، غریبوں کے لیے ہیں، امیروں کے لیے ہیں۔ مجھے ایک ساتھی ملا، اس نے کہا جی میں نبو جو ہیں وہ میں نے ابھی تک سنبھال کے رکھے ہو۔ میں نے کہا کیوں سنبھال کے رکھے ہو؟ کہتے ہیں 10 دن اور گزریں گے اور مہنگا ہو جائے گا۔ اور کیا مہنگا کرنا چاہتے ہو؟ 600 تک تو آپ نے پہنچا دیا ذخیرہ اندوزی سے۔ یہ قوم، اس قوم کو بڑا قوم آپ کہیں گے؟ اللہ کے بندو، اپنے اندر اخلاق بڑا پیدا کرو تو ٹھیک ہے۔ اچھا اب جس طرح سروردی صاحب نے فرمایا، بڑا اچھا نقطہ، کہ گھر
फिर उसके बाद बच्चा बाहर माशरे में, गलियों में, बाजारों में, पार्क में बच्चा खेलता है। बिल्कुल ठीक। अब वहाँ भी तो वही कौम है। सर हमने कब कहा है? नहीं बिल्कुल है। अब आप बताइएगा कि अब करना क्या है। उसके सबसे पहला नुक्ता आगाज ये है कि आप बच्चों की तरबियत करना चाहते हैं, खुदा के लिए माँ बाप अपनी तरबियत करें पहले, ठीक, अपनी जुबान में मिठास पैदा करें। जब आप बच्चों को तू तू करके बुलाएंगे तो वो क्या सीखेगा? वो तू कहना ही सीखेगा। वो बाप को भी तू कहेगा, माँ को भी तू कहेगा, बड़ों को भी माशरे में तू कहेगा। हमारे यहाँ आप बच्चों को कहना, हमारे यहाँ 60% लोग, जब मैं उन्हें कहता हूँ यार बच्चों को आप कह के बुलाया करो, बेटा आपका क्या नाम है, बेटा आप खाना खा लें, बेटा आप पानी पी लें, वो शर्माते हैं माँ बाप। लो जो ना बच्चे नु आप आखी है, यानी अखलाकियात। वो लोग अच्छे हैं उनके यहाँ बस यू है, यू के अंदर तुम भी है, तू भी है, आप भी है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम जो है ना ये है कि आप भी है, तू भी है, वो यू लेकर बैठे हैं। यू तो बर्तानिया में है ना, या अमेरिका में, या कनाडा में, जर्मनी में, जर्मनी में तो यू नहीं है। मेरी यार सुन, मैं वेस्टर्न वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, आप जर्मनी के अंदर रहे। नहीं मैं कह रहा हूँ जर्मनी में इंग्लिश नहीं है, वहाँ यू नहीं है, फ्रांस में नहीं है, लेकिन ओवरऑल दुनिया में यू तो है ना, यू तो है ना दुनिया में। वो जिस यू में वो तो थोड़े से है, एक अमेरिका है, बर्तानिया है आपका, ऑस्ट्रेलिया है, कनेडा है, जहाँ इंग्लिश बोली जाए, यूक्रेन है आपका, ओवरऑल बड़ी लैंग्वेज तो यही है ना। नहीं इंटरनेशनल लैंग्वेज जरूर है। हाँ। अब आप भी इंग्लिश बोल लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान में रहते हो इंग्लिश तो नहीं बोल रहे हैं ना आप उर्दू बोलते हैं, पंजाबी बोलते हैं, मैं भी इंग्लिश बोल लेता हूँ जब बाहर जाता हूँ। कहा था कि वो यू लेकर बैठे हैं, बचत होगी। वो पूरी कौम नहीं, हमारे यहाँ हर सफेद रंग वाले को ना अंग्रेज कह देते हैं। सही। हालांकि हर सफेद रंग वाला अंग्रेज नहीं होता, वो जर्मन भी हो सकता है, फ्रेंच भी हो सकता है, वो किसी और मुल्क का भी हो सकता है। दुनिया में इतनी जुबानें हैं जी, आप उनका शुमार नहीं कर सकते। सिर्फ 4 बड़े मुल्कों में इंग्लिश उनकी जुबान बोली जाती है, लेकिन कंट्रोल जो कर जाए बात उसी की होती है। कंट्रोल इसलिए वो कर रहे हैं कि वो डोमिनेट कर रहे हैं माशरे को, बिल्कुल, क्योंकि अमरीका, मुझे ये बताइए गुज़श्ता 300 साल से मुसलमानों ने कौन सी चीज ईजाद की है? जो कौमें ईजाद करती हैं फिर वही सुपर बनती हैं, वही बड़ी कौमें कहलाती हैं। हमारे यहाँ ये सुई धागा भी मुसलमानों नहीं पैदा कर सके। इवन यहां तक के आपके यहाँ टोपी, तस्बी, लोटा, जाय नमाज, ये हमारे इस्तेमाल की चीजें हैं, मक्का मदीना से हम खरीद के तबर्रुकन लाते हैं, लेकिन बन के कहां से आती हैं? अल्लाह हू अकबर, चाइना से बन के आती हैं। हम तो अपनी इबादत की अशिया भी हम लोग नहीं पैदा कर सके। इन्वेंशन करना तो बहुत बड़ी बात है। कोई कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उसके अंदर अच्छे अफकार, अच्छे अखलाक और तरफ चली जाए, अच्छी इदादात। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, आपने जो बात की है कि बच्चों को आप कहा जाए, अब इससे थोड़ा आगे बढ़िए आप। मैं ये कहता हूँ माँ बाप को अपने आप को संवारना चाहिए। माँ बाप झूठ छोड़ दें, माँ बाप घर में लड़ना छोड़ दें, माँ बाप सास ससुर का एहतराम करें, अपने माँ बाप का छोड़ दें, तो मुबल्लिग जो मस्जिद में वो भी कहता छोड़ दें, जो बाहर है वो भी कहता छोड़ दे। नहीं, मैं मैं अर्जी करता हूँ, तो मैं ये अर्ज करता हूँ, मैं खुद मस्जिदों में इमाम और खतीब, हमारा यही पेशा है ना जी जी। हम लोग तो रटी रटा तकरीरें करते हैं, रमजान आ गया तो रमजान पर तकरीर कर दी, शवाल आया तो वो शोर बढ़ रहा है, लोग मौजूद बदले हैं लोगों। और अगर किसी मस्जिद में कोई बूढ़ा आदमी 20 साल नमाज पढ़ ले, उसको हर महीने के मौलवी के खुतबे का पता होता है कि मौलाना इस जुमे क्या खिताब करना है। चार खुतबे याद हो जाते हैं, चार खुतबे याद है। अब बताएं कि आप कह के बुलाना चाहिए बच्चों को, और यकीनन मैं तो अपनी बेटी को आप कह के बुलाता हूँ, आप भी आप कह के बुलाते हैं, लामा साहब भी आप कह के बुलाते हैं, तो जब हम बुलाएंगे हमें देख के मुआशरा आगे बढ़ता चला जाएगा, इसी तरह ही बढ़ेगा, चिराग से चिराग जलता है। मैं ये कहता हूँ कि मेरी 4.5 साल की बेटी, मैंने कभी उसको तू तुम नहीं कहा, मैंने हमेशा उसको आप कहा है। बेटियों को बेटों से ज्यादा प्यार, मैंने हमेशा उसे आप बोला है, ये भी सुन्नत रसूल है। अच्छा, अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हजरत बीबी फातिमा ज़हरा के पास आते थे, आप खड़ी हो जाती और हजूर का हाथ पकड़ के चूम लेती। जब खातून जन्नत हजूर की खिदमत में जाती थी तो हजूर खड़े होके हजरत बीबी फातिमा का हाथ पकड़ के चूम लेते थे। ये तो तरबियत है, तरबियत का नुक्ता आगाज। आप औलाद की तरबियत करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि वालिदैन अपनी खुद तरबियत करें, अपने आप को बेहतर करें, अपने अखलाक को, अपनी गुफ्तगू को, अपने चाल चलन को ठीक करें। हमारे यहाँ बस एक बात इस मौजू पर, मैंने एक दफ़ा एक बच्चे को सिगरेट पीते हुए देखा तो उसके बाप ने अगले ही लम्हे उसको पकड़ के मारना शुरू कर दिया कि तूने सिगरेट क्यों पिया है। मैंने कहा यार सिगरेट तो तुम भी पीते हो। उसने कहा जी मैं तो पींदा, लेकिन इन्हों नहीं पीण देना मैं, मतलब मैं तो जैसा तैसा ही हूं, लेकिन मैंने इसको वलीउल्लाह बना के छोड़ना है। ठीक,
भाई अगर अपनी औलाद को वलीउल्लाह बनाना चाहते हो तो खुद तो भी, फिर खुद भी अल्लाह वालों की सोबत में बैठो, अल्लाह वालों से अखलाकियात सीखो। कुछ अंदाज जो है वो पीर साहब का जो तलख रहा, लेकिन इसमें हकीकत थी जो आपने बयान की, जो दर्द ऐसा ही होता है। हाँ बिल्कुल, दर्द की दिल की बात, जो आपने मुकम्मल एक फहरिस्त जो है वो बयान की, बिल्कुल हकीकत है जो जुमले जो नुक्ते आपने कहे हैं हमारी आज के ट्रांसमिशन में, जो हमारा टॉपिक जो मौजू है सवारे से। मज़ीद भी इंशाल्लाह गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। एक कलाम सुनते हैं भाई अपने सुल्तानी साहब, जो हमारे सफ़ीर सुल्तानी हैं, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। मुझ में उनकी सना का सलीका कहां, मुझ में उनकी सना का सलीका कहां, वो शहे दो जहां वो कहां मैं कहां, उनका मदहा सरा के इनाम, वो रसूले जमान वो कहां मैं कहां, उनके दामन से वाबस्ता मेरी कुर्बान मेरी हयातो ममात, उनके दामन से वाबस्ता मेरी नजात, उन पे कुर्बान मेरी हयातो ममात, मैं गुनाहगार वो शाफ़ाए आसियां, बेकसों की अमां वो कहां मैं कहां, उनका मदहा सरा खालिके रसूले जमान वो कहां मैं कहां, मैं सरापा आदम वो सरापा वजूद, उन पे हर दम सलाम, उन पे हर दम दुरूद, मैं सरापा आदम वो सरापा वजूद, उन पे हर दम सलाम, उन पे हर दम दुरूद, वो हकीकत में अफसाना ओ दास्तां, उनका मैं मदहा खां वो कहां मैं कहां, उनका मदहा सरा खालिके जो अर्श का, वो मदीना परम जो बना फर्श का, वो मदीना नगीना है जो
आए शिकाम वो मदीना बरम जो बना फर्शिका वो मदीना जाम रहमते बेकराम मैं भी पहुँचूँ वहाँ वो कहाँ मैं कहाँ उनका मदहा सराम खालिके इनवा शक नहीं इसमें हर गिज जरा मैं सरापा खता वो सरापा अता शक नहीं रियाज इसमें हर गिज जरा खता वो सरापा अता नाम उनका रहे क्यों न विर्दे जुबां है जो तस्कीन जान वो कहाँ मैं कहाँ मुझ में उनकी सनाका सलीका कहाँ अल्लाह सुभान अल्लाह हज़रत रसूल मकबूल पढ़ने की सआदत हासिल कर रहे थे भाई सफ़ीर साहब हज़रत अल्लामा फ़ैज़ुल्लाह सुहरावर्दी साहब की जानिब बढ़ते हैं फिर शफ़ात रसूल साहब ने बड़ी तफसील से वजाहत की तालीमी इदारे जो आपने ज़िक्र किया बहुत अहम किरदार अदा करने वाले हैं और करने चाहिए किस सेंस में देखते हैं आप तालीमी इदारों को मस्जिद है मदरसा है स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी या स्पेशल को लेक्चर होने चाहिए तरबियत के हवाले से पीर साहब ने बड़ी वजाहत की और बहुत आगे निकल गए असल में जो हमारा टॉपिक था ना इसमें कोई शक नहीं है कि जितनी बातें की हैं रिलेटेड हैं बिल्कुल कहीं ना कहीं से हकीकत तो ये है कि जब बड़े अपने किरदार को ठीक कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली छोटों पर असरअंदाज होगा लेकिन हम हर बात में अपनों को जो मतलब है कि हम बुरा भला कहते रहते हैं कि हमारे अंदर ये खामियां ठीक है अपनी जगह पे हैं लेकिन हम खामियों को दूर भी तो हम नहीं करना है दूर भी वो कहने से ही होंगी ना जिस मकाम पे जिस कोई प्लेटफॉर्म पे कोई जिम्मेदार है बंदा तो उसने अब अगर बाहर की मिसाल नहीं तो बाहर तो मेरा ख्याल है कि माँ बाप को टाइम ही नहीं मिलता बच्चों की तरबियत करने के लिए ठीक क्योंकि डे उस यूरोप साइड पे डे केयर सेंटर इतने हैं जो ये बच्चा पैदा होता है वो डे केयर सेंटर होता है और बुढ़ापे में चला जाए तो ओल्ड मैन सेंटर हैं माँ बाप को उस ओल्ड सेंटर में भेज देते हैं बच्चा पैदा होते ही डे केयर सेंटर में चला जाता है जहाँ तक मेरी स्टडी है ठीक तो इसलिए कि मियाँ भी जॉब कर रहा है बीवी भी जॉब कर रही है बच्चा डे केयर सेंटर रात को लेट आ रहे हैं वहाँ सारे सिस्टम उनके हैं वहाँ तरबियत हो रही है सारा कुछ हो रहा है अब चूंकि हमारे जॉइंट फैमिली भी हैं हमारे इतना सेटअप नहीं है हमारा बहुत कम लोग हैं जो मियाँ भी जॉब करता है या बीवी भी जॉब करती है तो बेसिकली हमने तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू के साथ लेना है कि हमने उन बच्चों को हमने तरबियत कैसी करनी है हमारे भी डे केयर सेंटर हैं पाकिस्तान के अंदर भी हैं लेकिन इतनी मकदार में नहीं है जितना यूरोप साइड जी हमने देखना है कि बच्चा जो है वो जब बच्चा इस दुनिया में आता है तो साफ जाहिर है कि उस बच्चे की तरबियत कोई आसमान से तो आके नहीं करेगा ना ठीक है तरबियत तो घर के माहौल से माँ बाप ने करनी है तो माँ बाप को रोल मॉडल तो बनना पड़ेगा ठीक है हम अघियार की हर बात में उनकी रोल मॉडल बनना पड़ेगा इसी से आप आगे बढ़े तो माँ बाप जो हैं वो अपनी तरबियत करें माँ बाप जो है बच्चे के सामने हर लिहाज से माँ बाप भी तो कभी बच्चे थे ना वो तो भी उस प्रोसेस से गुजर के माँ बाप बन गए साफ जाहिर है ना कि तरबियत है जैसे जैसे होगी तरबियत अब हमारी तरबियत हो ये हम जैसे हमारी तरबियत है ये जैसे एक बच्चा मदरसे में जाता है तो उस्ताद उसे मारता है माँ बाप पूछते हैं जी आपने मारा क्यों वो कहता है जैसे मैंने पढ़ा वैसे ही मैंने पढ़ाना है तो ये अब वो सिस्टम तो नहीं ना है
कि अगर हमारी तरबियत में कोई कमी पेशी रह भी गई है तो हम बच्चों के बहुत चीज़ तो ना छोड़ें कि हम बच्चों की तरबियत तो करें। लेकिन देखें वो जो बात मिसाल दी थी कि बच्चे को सिगरेट पीने नहीं देना, खुद पीना है, ये भी तो कल्चर ख़त्म होना चाहिए ना। देखें ना लेमा तकूल ना माला तफल, वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं हो, ये तो हकीकत है इसमें कि अगर इन्हीं के लिए स्पेशल माँ बाप जो मतलब खास तौर पर, लेकिन ये तो हकीकत है ना कुरान है ना कि वो क्यों कहते हो जो करते नहीं हो। बाप जैसा भी अगर वो ये चाहता है कि उसका बच्चा वलीउल्लाह बने, सही बात है। देखें वलीउल्लाह बन जाएगा, पहले उसको वलीउल्लाह बनना पड़ेगा। मैं वही उसी की तरफ आ रहे हैं, वो भी तो बदले थोड़ा। मैंने कुरान की आयत पढ़ी है, मैंने कुरान की आयत पढ़ी है कि जो हम कहते हैं पहले वो हमें करना चाहिए, जब हम कहने से पहले वो काम करेंगे तो बच्चा सीखे, फिर बच्चे को कहेंगे कि बेटा आपने काम नहीं करना। अब मैं सिगरेट पी रहा हूँ और मैं बेटे को कह रहा हूँ कि आपने सिगरेट नहीं पीना, तो वो कैसे मानेगा? वो कहेगा बेटा पापा आप तो सिगरेट पी रहे हैं, मैं झूठ बोल रहा हूँ और मैं बच्चे को कहता हूँ बेटा आपने झूठ नहीं बोलना, बच्चा कैसे उससे उसको छोड़ेगा? मैं अगर फोन भी ऐसा जरिया बन गया कि कह दें कि बाप घर में नहीं है, बाबा जो है ना वो वही चीजें चल रही है ना, वही है ना कान गेट पे आ जाए कहते हैं बाबा घर में नहीं भाई, कान इधर से पकड़ें या कान इधर से पकड़ें, बात तो वही है ना। आप डायरेक्ट उन्हें कह लें ठीक है झूठ बोलने की, या आप फोन पे कह दें बेटा ये फोन आया, उसे कह दें कि बाप घर में नहीं है, बेसिकली तरबियत तो गलत हो रही है ना। या कोई बाहर किसी ने आके बैल दिए तो आप घर में बैठे हुए हैं, आप उस बच्चे को कह दें कि उसे कह दें कि बाप घर में नहीं है, तो बच्चा क्या तरबियत लेगा कि बाप उसे कह रहा है ना कि वो घर में नहीं है, तो लिहाजा ये झूठ तो बच्चे से बाप झूठ बुलवा रहा है। इसीलिए सबसे पहले तो ये है कि माँ बाप इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करें अपनी ज़ात पर, कि अगर वो देखते हैं कि हमने बच्चों के सिस्टम को ठीक करना है, बच्चों के माहौल को ठीक करना है, बच्चों की तरबियत हमने अच्छी करनी है, तो फिर हर बात बच्चों को कहने से पहले वो खुद पर भी कि मेरे अंदर ये चीज़ पाई तो नहीं जा रही। बिल्कुल फिर साहब ये जो अलामा साहब ने निशानदेही की है कि वालदैन को कंट्रोल करना चाहिए और आइडियल बनना चाहिए, वो कैसे बनेंगे? जिस तरह वो अपने बच्चों को आइडियल बनाना चाहते हैं जी, बच्चों को इसी तरह आइडियल बनाना चाहते हैं ना कि अखलाक के सही आज उन्हें पैदा ना होने दें और अखलाक के हसना इख्तियार करते जाएं। जी ऐसा ही है, इस तरह होगा। और ये जो हमने इतनी डिबेट की है, मैं इसको एक हजूर दादा साहब के हवाले से, ये वाकया मशहूर है, हजूर बाबा फरीद के हवाले से भी मशहूर है, खाब बात उनकी हो या इनकी हो, बहरहाल किसी अल्लाह वाले की बात है, अल्लाह वाले की बात है। वो एक औरत आई, उसने हजरत से कहा कि मेरा बच्चा जो है ये शक्कर या गुड़ मीठा खाता है, आप इसको नसीहत फरमा दें। आपने फरमाया कल आना। जब वो कल आई तो आपने उस बच्चे को उठाया, उसे प्यार किया और प्यार करने के उसे कहा कि मीठा ना खाया करो। उसने कहा हजरत मुझे कल ही आप फरमा देते इस बच्चे को, आज फिर मुझे चक्कर आपने हुक्म दिया मुझे आना पड़ा। आपने क्या फरमाया था? आपने फरमाया था कि कल मैंने खुद मीठा खाया हुआ था, अल्लाह अकबर, तो मैं इसको कैसे रोकता कि ये ना खाए। और अगर जहां तक बात है कहने की तो मैं कहने को कह सकता था, लेकिन कहना वही असर करता है जिस पर इंसान खुद आमिल हो। इसलिए इकबाल ने कहा था ना कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फरीद कोट मिटन शरीफ वाले, उनसे किसी ने पूछा ना कि सही केड़ी गाल दिल उते असर करें दिए, वो सरेकी थे, केड़ी गाल दिल उते असर करें दिए, तो आपने फरमाया बेलिया जेड़ी गाल दिल तो निकल दिए और दिल उते असर करें दिए। बात यह ना कि माँ बाप शोर शराबा घर में बच्चों को बिठाया हुआ है, 6-6 घंटे लेक्चर दे रहे हैं, बच्चे मुंह नीचे करके हंस रहे हैं, बाहर चले जाएंगे। अल्लाह के बंदो अगर बच्चों को किसी मंजिल पर पहुंचाना चाहते हो ठीक है, कुछ कमियां हैं जो माँ बाप की नहीं पूरी हो सकती। मसलन अगर किसी माँ बाप में से कुछ जाहिल है, पढ़ा लिखा नहीं, तालीम नहीं है स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी की, वो उसके माँ बाप की मजबूरी होगी, फिनंशली मजबूरी हो या कोई और मजबूरी हो, अलग चीज़ है जी, वो एक अलग चीज़ है। वो उस कमी को तो अब बाप बुढ़ापे में या 30-35-40 साल की उम्र में रिस्क कमाने के साथ उस कमी को तो पूरा नहीं कर सकता, लेकिन वो सच तो बोल सकता है, वो झूठ तो छोड़ सकता है, वो सिगरेट तो तर्क कर सकता है, नमाज तो पढ़ सकता है, वुजू कर सकता है, दांतों में बुर्श कर सकता है। बेटे को मारा जा रहा है कि तू बुर्श क्यों नहीं करता, और खुद बाप के दांतों पर जो होते हैं वो कली जमी होती है, और बेटा देख के हंसता है कि ये कैसा बाप है, अपने दांत तो साफ नहीं करता, मुझे कहते दांत साफ, पान खा खा के दांत पान खा खा के, हालांकि मिसवाक सुन्नत है, इसमें दांतों की हिफाजत है,
हम उसे भी इख्तियार नहीं करते। खुश अखलाकी, हंसता हुआ चेहरा बच्चों से मिलना, उनके साथ खेलना। मुझे बताइए, अगर आप बच्चों की तरबियत करना चाहते हैं तो क्यों नहीं हजूर सल्लम की इस हदीस पर अमल करते कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन, मतलब है कि आपने अपनी पुश्त पर बिठा के आप घोड़े की तरह चल रहे थे। सहाबा देख के हैरान थे कि हजूर जैसी जात, शख्सियत, इतनी बड़ी जात, ये अल्लाह अकबर, हजूर सल्लम ने ये तो तरबियत दी है कि बच्चों के दिल और दिमाग में उतर जाओ जब तक आप इस सुन्नत रसूल पर अमल करते हुए। आज हम लोग शर्माते हैं, हजूर सल्लम ने क्या हजरत इमाम हसन को अपने कंधों पर बिठा के शहर मदीना के चक्कर नहीं लगाए थे? हम अपने बच्चों के साथ, ये बेतकल्फी है हमारी, हमारा तो बच्चों के साथ ऐसा मसला होता है जिस तरह कसाई का बकरी के साथ होता है मामला, बहुत ज्यादा आपस में इतना गैप हम रखते हैं। ये चीजें पैदा करें। हजूर सल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं, हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम जो थे वो नहा धोकर जब बाहर आए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा छोड़ दिया, और खुतबा छोड़ के हजूर सल्लम दोनों शहजादों को उठा के मिंबर पर लाए और अपनी रान पर बिठाया और फिर आपने खुतबा इरशाद फरमाया। हमारे यहाँ जो है, अगर बच्चा घर में, मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, बच्चा गलती से गुजर जाए, हम तो नमाज पढ़ के सीख पा हो जाते हैं बच्चों पर कि तुझे शर्म नहीं आती, मैं नमाज पढ़ रहा था आगे गुजर गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। बच्चा तो वैसे जो है वो मरफूल कलम है, मतलब क्या कि उसका गुनाह गुनाह नहीं है उसका। तो बहुत सारी बातें सुन्नत रसूल से ले लें आप। बच्चों से बेतकल्लुफ हों, बच्चों से प्यार करें, बच्चों से हंस के बात करें, उनके साथ खेलें, उनके साथ कूदें, बच्चे बन के उनके साथ खेलें कूदें। और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हमारी आप लोगों से मुलाकात होगी दोबारा। आप लोग प्रोग्राम देखते रहिए, हमारे साथ रहिएगा। खुश आमदेद कहेंगे नाज़रीन आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर। कोहिनूर पर सहर की ट्रांसमिशन एहतराम रमज़ान आप लोग देख रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी और वक़ार सलीम खालिद के साथ। हज़रत अल्लामा हफीज़ुल्लाह सुरवंदी साहब, साहबज़ादा पीर शफ़ात रसूल साहब हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं। अभी वक्फ़े में हमें ज्वाइन किया है अज़ वतन पाकिस्तान के मुमताज़ मोहतरम सना खान। आका करीम की नात आपका हवाला और आपकी पहचान है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बेपनाह इज़्ज़तों से नवाज़ रखा है। बहुत खूबसूरत और आसन अंदाज में आका करीम की बारगाह में ज़िक्र मुस्तफ़ा करने की ये सआदत आप हासिल करते हैं। अलहाज सैबर हुसैन नक्शबंदी साहब आपको खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जज़ाकअल्लाह जी। सरवर साहब हमारे साथ हैं इंशाल्लाह, और जितने वक्त में आप तशरीफ़ लाए हैं हमारी कोशिश रहेगी कि आपके इस वक्त से जो है फ़ायदा उठाया जाए। आपके साथ ही बहुत खूबसूरत नौजवान सना खान आपके शागिर्दों में इनका शुमार है, और ये भी बहुत अच्छे अंदाज़ में आका करीम की बारगाह में हाज़िरी पेश करते हैं। मोहम्मद अहसन मकसूद नक्शबंदी आपको भी खुश आमदीद कहेंगे। आज के प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए हैं, यकीनन आपसे भी कलाम सुनेंगे। अभी हम हमद है यकीनन या नात हो जिस तरह आपका सुरबे दिल करता है, आप माइक ले लें और ताकि जो आपका इंतखाब आपने कर रखा है वहीं से आप आगाज़ कीजिए, फिर इंशाल्लाह हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे। हमद का आपने फरमाया है तो मैं चंद अशआर हमद के, ताज़ा हमद है उसके चंद अशआर। ये रंगे इनायत तेरा शुक्र है मौला, ये रंगे इनायत तेरा शुक्र है मौला, तौफीक के मुनाजात तेरा शुक्र है मौला, गर हुई
तो देते अर्जो समावात तेरा शुक्र है मौला, ये अर्जो समावात तेरा शुक्र है मौला। कुछ मैंने तेरे फजल से पाया, पाया है जो कुछ मैंने तेरे फजल से पाया, मेरी कहाँ औकात तेरा शुक्र है मौला, मेरी कहाँ औकात तेरा शुक्र है मौला। एहसान शुमारी लब पर है यही बात तेरा शुक्र है मौला, लब पर है यही बात तेरा शुक्र है मौला। सजदों की ये तौफीक भी है तेरे कर्म से, रोशन है मेरी रात तेरा शुक्र है मौला, तेरा शुक्र है मौला। बिछती हुई आँखें हैं तो पहले शुक्र है मौला, तेरा शुक्र है मौला। एहसास निदामत से है भीगी हुई पलकें, बख्शिश की अलामत तेरा शुक्र है मौला, तेरा शुक्र है मौला। सरवर बेजबाए तो करम दे तेरा
निकल जाती है आफात, तेरा शुक्र है मौला, ये रंगे नायात, तेरा शुक्र है मौला, मेरी कहाँ औकात, तेरा शुक्र है मौला। सुभान अल्लाह, बहुत खूब जी। हमारे मोहतरम अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब हमदिया कलाम के चंद अशार पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे, और ये एज़ाज़ माशाल्लाह आपको हासिल है नात लिखने के अतबार से भी, नात पढ़ने के अतबार से भी। परवरदिगार ने आपको ढेरों इज़्ज़तों से नवाज रखा है, ख़ास करम नवाजी है ये आप पर, और दुआ है कि मालिक के कायनात ढेरों बरकतें आपको मज़ीद अता फरमाए। मज़ीद आगे बढ़ेंगे प्रोग्राम में और गुफ्तगू की जानिब भी वक़ार साहब और वाई कराम हमारे साथ हैं यकीनन, और मौजू को समेटने की कोशिश करते हैं ताकि फिर आखिरी लम्हात की जानिब भी हमें बढ़ना। जी अलामा साहब, बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, अब आप ये बताइएगा तनकीदी नुक्ते नज़र से हमने बहुत कुछ देखा, अब ऐसे पॉइंट्स भी वालदैन के लिए आप बताएँ कि जिनको सामने रखते हुए बच्चों की तरबियत अच्छे तरीके से हो सकती हो। जी मैंने आगाज़ में बताया था कि माँ बाप जो है वो अपने बच्चे की तरबियत, जब बच्चे की विलादत होती है तो विलादत से ले कर जब तक बच्चा बचपन में है या माँ की गोद में है या माँ की गोद से बाहर है, जैसे जैसे वो परवान चढ़ रहा है, तो सबसे पहले तो बच्चे को जहाँ उसका नाम रखा जाता है, उसका अकीका किया जाता है, घर के अंदर उसको अच्छी सोहबत देनी चाहिए माँ बाप को जी, और एक बड़ा अच्छा माहौल जो है वो बच्चे के लिए पैदा करना चाहिए। डांटना, झिड़कना, गाली देना बच्चे को, इन चीज़ों से माँ बाप को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये बच्चे को नफ़रत की तरफ लेके जाते हैं, मोहब्बत की तरफ नहीं लेके जाते हैं। ऐसा माहौल माँ बाप उसे दें कि बच्चा ज़्यादा टाइम अपने माँ बाप के पास गुजारने की कोशिश करें। होता क्या है कि जब हमारा घर का माहौल अच्छा नहीं होता, हर वक्त लड़ाई होती है, गाली गलौज होती है, झूठ चलता है, एक दूसरे के अदब व एहतराम का ख्याल नहीं रखा जाता, तो यकीनन वो छोटे हों या बड़े हों वो घर से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं घर में बेसकूनी है, जब आते हैं झूठ बोला जाता है, घर में आते हैं अदब व एहतराम से बोला पुकारा नहीं जाता, कोई अच्छी बात नहीं की जाती, तो वो वहाँ रिलैक्स फील, वो बच्चे फिर बाहर जाते हैं, ऐसे ही बड़े भी जाते हैं बच्चे बाहर जाते हैं। तो इसलिए बेहतरीन हाल ये है कि बच्चों को माँ बाप अपने पास बिठाए। आज के दौर में सबसे बड़ी जो बच्चों की तरबियत में कमी हो रही है कि माँ बाप बच्चों को टाइम नहीं दे रहा, बिल्कुल ये सबसे बड़ी हम सब की कोताही है कि हम अपने बच्चों को टाइम नहीं बच्चे देते, खुद बहुत बिजी हो। फिर बच्चे जब बड़े होते हैं तो फिर कहते हैं जी ये अच्छी औलाद है, ये माँ बाप को टाइम नहीं देती। सबसे पहला हक तो बच्चों का है कि माँ बाप बच्चों को टाइम दे। कम अज कम पहले हमारे दौर में माँ बाप होते थे, अच्छी अच्छी नसीहतें करते थे, अच्छी अच्छी कहानियां सुनाते थे, बाप अपने बुजुर्गों के वाकया सुनाते थे। आज के दौर में वो चीज टोटल खत्म हो गई है। ऐसे ही ये सब फरमाइएगा कि जो बात की है पे आ गए हैं असल में, बात जो इन्होंने की है कि टाइम, अब क्वालिटी ऑफ टाइम की बात होनी चाहिए या क्वांटिटी की बात होनी चाहिए? देखिए बात तो क्वालिटी की है ना जी। मैं यहाँ हम अक्सर यही समझते हैं कि बहुत ज्यादा उनके पास बैठना चाहिए, अगर बहुत ज्यादा बैठेंगे जी जी, लेकिन आपको बैठना किस हैसियत से चाहिए इसका तायुन कुरान ने किया है। मैं हैरान हूँ कि कुरान पाक ने हर मौजू पर बड़ी बेतफसील रोशनी डाली है, और सूरत लुकमान को आप पढ़ें, हजरत लुकमान जो हैं अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं। अब यहाँ जो लफ्ज़ है ना वैज़ क़ाल लुकमान लिबन ही वह याइज़ुहु या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला इन शिरक लज़ुल्म अज़ीम, यहाँ शिरक की ममानियत की गई है, यानी बच्चों का सही अकीदे पर उनके जीन का उस्तवार करना ये माँ बाप की जिम्मेदारी है।
ठीक। अच्छा, अब आप देखें, आपने कहा कि वो बच्चों को जो टाइम दें, बच्चों को जितना भी टाइम दें, लेकिन कुरान ने यहाँ एक हैसियत मुकरर की है कि वो हाकिम बन के नहीं, नासे बनकर, वाह, याइज़ुहू वाइज बनकर, सुभान अल्लाह, यानी बच्चों की तरबियत करने का एक नहज कुरान ने मुकरर कर दिया है। क्या आप अपने लहजे में तहक्कुम, रोब, दबदबा और हाकमियत, ये नहीं कुरान ने इसकी इजाज़त दी, बल्कि वाज और नसीहत, मोहब्बत और प्यार और दोस्ती वाले माहौल में आप अपनी औलाद के साथ वक्त गुजारें। अब यहाँ पर बच्चों की इतिकादी जो दुरुस्तगी है, ये इस आयत के हवाले से माँ बाप की जिम्मेदारी है, और अफसोस तो यहाँ ये है कि माँ बाप को ख़ुद अपने अकीदों का पता नहीं होता कि हमने रब को मानना है तो कैसे मानना है, नबी को मानना है तो कैसे मानना है, आखरत क्या है, कब्र क्या है, हिसाब क्या है, हौज़े कौसर क्या है, जन्नत क्या है, दोज़ख क्या है, पुल सरात क्या, कुछ भी पता नहीं। अच्छा, अब इससे आगे देखिए, कुरान ने अकायद में से सिर्फ तौहीद की बात की, उसके बाद कुरान के ज़रा अल्फाज देखिए जो हज़रत लुकमान सलाम अपने बेटे को तरबियत करते हुए आप इरशाद फरमाते हैं। आप फरमाते हैं, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्ज मारहा, कि किसी के सामने अपने रुखसार को टेढ़ा ना करो। मतलब ये उसको अब अखलाकियात की तालीम दी जा रही है, और ज़मीन पर तकब्बुर से ना चलो। अल्लाह, ये आप हज़रत लुकमान सलाम अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं, ये उसकी तरबियत। लिहाजा आज माँ बाप को चाहिए कि वह अपने बच्चों के साथ खुले चेहरे के साथ बात करें, ताकि उनको भी दूसरों के साथ बात करने की ये तरबियत हासिल हो। और अतरा कर चलना फरमाया ये नहीं, इसलिए कि जो किब्र और तकब्बुर है ये अल्लाह की चादर है, और जो अल्लाह की चादर पर हाथ डालता है अल्लाह उसे तबाह कर देता है। आजजी कर, और उसके बाद दो पॉइंट इस आयत के बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाए, फरमाया वक्सिद फी मशिये का वक्दुद मिन सौतिक, कि जब चलो तो मियाना रवि से चलो, ना भागते हुए चलो, ना आहिस्ता चलो, ना अतरा के चलो, ना बिल्कुल झुक के चलो, हर लिहाज से मियाना रवि। यानी यहाँ तक देखिए, कुरान का ये नुक्ता बताता है कि माँ बाप की जिम्मेदारी है कि अपनी औलाद को चलने का तरीका सिखाएं। बिल्कुल ठीक, कि चलना कैसे है। ठीक। और अगला जो जुमला है कुरान का, वक्दुद मिन सौतिक, और बच्चों से चीख चीख के बातें ना करो, ताकि वो उन्हें भी चीख चीख के बातें करने की आदत ना पड़े। बच्चों को समझाओ कि लहजा धीमा रख के, नजरों को झुकाकर, शर्म हया के साथ बड़ों से, बुजुर्गों से, मर्दों से, औरतों से बात करो। और उससे अगला जो लफ्ज है कुरान पाक का, इन्ना अनकर अस्वात सौतुल हमीर, के सबसे बदतरीन आवाज अल्लाह के नजदीक वो गधे की आवाज है। गोया चीख चीख के बोलना, ये रसूलुल्लाह सल्लम ने और कुरान पाक ने इसे गधे की आवाज के साथ तशबीह दी। गोया बच्चों के साथ ये तरबियत दो कि आपने धीमे लहजे में, मोहब्बत भरे लहजे में, आसान तरीके से आपने बात करनी है। और ये किसका बच्चा ऐसे करेगा, जो अपने बाप से ये तरीका सीखेगा। अगर बाप अकड़ कर चलेगा, सीना तान के चलेगा, तो बच्चा भी वैसे ही चलेगा। ये बहुत अहम जुमला आपने एक बयान किया है, लेकिन यहाँ पर सीखने का अमल तो तब शुरू होगा ना जब आपस में बैठकर कुर्बतें मिलेंगी, हासिल होंगी। वो एक गैप जो आप पहले बयान कर रहे थे, बच्चे के दिल में एक खौफ, एक डर ऐसा पैदा कर दिया जाता है माँ की तरफ से, बाप की तरफ से, कि वो बच्चा पता नहीं क्या क्या सोचता रहता है बस दिल और दिमाग। डर होना चाहिए थोड़ा सा, क्यों, अल्लाह ताला ने भी जहन्नम का जिक्र किया है, उसके साथ साथ जन्नत का जिक्र है। ये खौफ और तमा, यानी लालच और खौफ, ये दोनों चीजें जो हैं ये इंसान की तरबियत के लिए जरूरी हैं। अब यहाँ अखलाकियात के चार पॉइंट अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाए। अच्छा, अब आइए मैं एक बड़े मजे की बात एक आपको बताना चाहता हूँ इस सूरह लुकमान के हवाले से। यहाँ अल्लाह ताला ने सिर्फ अखलाकियात की बात नहीं की, इबादात की बात की है। या बुनैया अकीमिस्सलात, ए मेरे बेटे नमाज पढ़। अब ये वही बाप कहेगा अपने बेटे को जो खुद नमाज पढ़ता होगा। खुद तो बाप चादर तान के सो जाए, बेटे से जा पुत्र जा तू नमाज पढ़े, आ जाके दो रकाता तू अपने पढ़े, दो मेरी तरफों पढ़े, जाते रहे जब ये तरबियत का ये मेयार हो, यानी आप आने वाली नौखेज नस्ल को सारे ताना ना दें और उनको मतून और मायूब ना कहें। मैं समझता हूँ आज के नौजवान अगर अच्छा है उसमें भी 80% माँ बाप का किरदार है, अगर वो बुरी है तो उसमें भी माँ बाप का किरदार है। अब उसके बाद जो मैं यहाँ पर एक बात और करना चाहता हूँ, ये बड़ी ईमान अफरोज बात है। ये सारी बातें हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने खुद बयान की, यानी कायल वो है, ये उनके मकूलात हैं। अच्छा, अब एक बात अल्लाह ने दरमियान में खुद की है, और वो क्या,
ووصینا الانسان بوالدیہ, اللہ کہتا ہے اب ان دونوں آیتوں کے درمیان رب خود بولتا ہے, فرماتا ہے کہ میں بچوں کو اولاد کو نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اس سلوک سے پیش آئے. اللہ اکبر, یہ رب بول رہا ہے اب درمیان میں, سبحان اللہ, رب بول رہا ہے کہ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ سلوک سے پیش آؤ. اور پھر اتنی لاجک کے ساتھ قرآن نے بات کی ہے, میں حیران ہوں کہ جتنی لاجک آرگومنٹ قرآن کے اندر ہے شاید دنیا کی کسی اور کتاب میں. بالکل ایسا فرمایا, اس لیے ان کے سامنے حسن سلوک کے ساتھ اپنے کندھوں کو جھکا کے رکھو, اس لیے تمہیں نہیں پتا کہ جب تم ماں کے پیٹ میں ہوتے ہو تو وحنن علی وحنن حامل ہوتے کہ وہ تمہیں بوجھ در بوجھ روزانہ بوجھ بڑھ رہا ہے, اس کا روزانہ اس کی تکلیف بیزاری اس کی بڑھ رہی ہے, اور وہ اس طرح تمہیں نو ماہ اٹھاتی ہے, اور نو ماہ کے بعد جب اس کی ولادت تمہاری ولادت کا وقت آتا ہے, میرے آقا فرماتے ہیں ماں کی قبر 40 دن کے لیے کھول دی جاتی ہے, اور وہ درد ذہن کا ایک درد ایسا ہوتا ہے جس طرح سکرات کا درد ہوتا ہے, قرآن کہہ رہا ہے. اور اس کے بعد ایک اور بڑے مزے کی بات رب نے کہا, فرمایا ان جاہدا کا الا ان تشرک بی ما لیس لک بہ علم فلا تطعہما وصاحبہما فی الدنیا معروفا, فرمایا کہ اگر یہ ماں باپ تجھے مجبور کریں, یعنی تو اب عاقل ہو گیا ہے, بالغ ہو گیا ہے, اب باپ تیرا مشرک ہے تو ایمان والا ہے, تو باپ تیرا اگر مجبور کرے کہ چل میرے ساتھ تو بھی شرک کر میرے ساتھ شرکیہ عبادت کر, تو عبادت نہ کر, نہ کر, اس لیے کہ جہاں میری معصیت آتی ہو وہاں ماں باپ کی اطاعت نہیں کرنی تو نے. لیکن اس کے ساتھ ایک اور خوبصورت جملہ اللہ نے فرمایا, جی جی, فلا تطے ہو ماں کی اطاعت نہ کر ان کی, وصاحب ما فی الدنیا معروفا, ان سے اس اختلاف کے باوجود تجھے اس بات کا حق نہیں ہے کہ تو ان کے سامنے گردن اٹھا کے چل. اللہ اگر وہ مشرک ہیں تو میرے مجرم ہیں تیرے نہیں, مکمل قرآن پاک. اگر اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر باپ شرابی بھی ہو, باپ شرابی بھی ہو تو بیٹے کو یہ حق نہیں ہے کہ باپ کو شرابی کہہ کے بلائے, باپ زانی بھی ہو تو بیٹے کو یہ حق نہیں ہے کہ باپ کو کہے کہ ابا تو زنا کرتا ہے. لیکن بیٹے پر اسی طرح فرض ہے باپ کو نصیحت کرنا جس طرح باپ پر فرض ہے بیٹے کو نصیحت کرنا, مگر اس میں اسلوب اور انداز اللہ تعالیٰ دونوں کو سکھا رہا ہے. کیونکہ آپ اگر کسی کے عزت نفس کو مجروح کر کے اس کو نیکی کے راستے پر لانا چاہیں گے, کبھی وہ نیکی کے راستے پر نہیں آئے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھا ہے, ملحوظ خاطر رکھا ہے کہ لوگوں کی عزت نفس مجروح کیے بغیر آپ لوگ تربیت کا کام آگے بڑھائیں. اگر ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ اپنی اولاد کی تربیت کس طرح کرنی ہے تو پھر سورہ لقمان کے اس پورے رکوع کو پڑھ لیں, اس میں عبادات بھی ہیں, معاملات بھی ہیں, اخلاقیات بھی ہیں. ایک کلام کے چند اشعار احسن مقصود سے ہم سنیں گے, اس کے بعد پھر وقفہ قریب ہوگا, یقیناً وقفے کے جانب ہمیں بڑھنا ہوتا ہے. آپ بسم اللہ کریں. حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کوئی ہم پایا نسانی تیرا کونین میں ہے, کوئی ہم پا بے سایا نظر آیا ندارین میں ہے, تجھ سا بے سایا نظر عرش اعلیٰ کا بھی اعزاز بڑا ہے, ان سے عرش اعلیٰ کا بھی اعزاز بڑا ہے, ان سے
سلسلہ فیض کا ایسا تیرے نالین میں ہے سلسلہ فیض کا ایسا تیرے نالین پوچھے بغیر گور میں آ کے چلے جائیں گے کچھ پوچھے بغیر پاسداری تیری نسبت کی نکیرین میں ہے پاسداری تیری نسبت کی نکیرین میں ہے کوئی ہم پا نشانی تیرا کونین میں ہے عشق سرکار نے ہر غم سے کیا ہے آزاد عشق سرکار نے ہر غم سے کیا ہے آزاد مفلسی میں بھی میری روح بڑے چین میں ہے مفلسی نشانی تیرا کونین میں ہے تجھ سا بے سایہ نظر آیا ندارین خوش آمدید ناظرین کوہ نور پر سحر کی ٹرانسمیشن احترام رمضان آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں اور گفتگو ہمارے آج کا ٹاپک پر وہ بھی جاری ہے پروگرام کے بس آخری لمحات ہیں انشاءاللہ پیغامات کے جانب بھی بڑھیں گے علماء کرام سے الحاج صغر حسین نقشبندی صاحب ہمارے ساتھ ہیں ہم چاہیں گے ایک کلام آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ان سے سننے کی سعادت حاصل کریں گے بسم اللہ کیجیے خدایا یوں ہمارا مان رکھنا خدایا
खुदाया यूं हमारा मान रखना नबी की नात ही पहचान रखना नबी की नात ही पहचान रखना और मजा गर चाहते हो जिंदगी का मजागर चाहते हो जिंदगी का तो नबी पे जानो दिल कुर्बान रखना नबी पे जानो दिल कुर्बान रखना और दरूदे पाक पढ़ना इस तरह है दरूदे पाक पढ़ना इस तरह है हवा में जैसे खुशबू दान रखना हवा में जैसे खुशबू दान रखना अभी आ जाए शायद फिर बुलावा अभी मत खोल कर सामान रखना अभी मत खोल कर सामान रखना और तुलुए सुबह मंजर हो जैसे नबी पर इस तरह ईमान रखना नबी पर इस तरह ईमान रखना और किसे आता है मेरे शाह जैसा गरीबों बेकसों का मान रखना गरीबों बेकसों का मान रखना और जगह सरबर की रोजे हश्र मौला जगह सरवर की रोजे हश्र मौला करीबे
हसन दे हसान रखना खुदाया यूं हमारा मान रखना नबी की नात ही पहचान रखना माशाल्लाह माशाल्लाह आमीन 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 जी अलामा साहब आज के उन्वान के हवाले से आखिर में दो जुमलों में पैगाम आप दीजिए नाज़रीन जी माँ बाप को अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल बनना चाहिए और जो बच्चों की ऐसी तरबियत करें कि वो मुआशरे के एक अहम फ़र्ज जो हैं वो साबित हो जी पीर साहब मुझे चार जुमले बोलने की इजाज़त दें अल्लाह अकबर मैं टाइम दो जुमले बराबर चार बोलें माँ बाप हर वक्त बच्चों के साथ नहीं रह सकता बच्चे जब माँ बाप के साथ होते हैं तो डरते हैं गलत काम नहीं करते अब बच्चों ने अलग भी होना है सोना भी है बाकी मशागिल भी हैं बच्चों के तो उसके लिए कुरान पाक की इसी सूरह लुकमान में रब्बुल आलमीन ने फरमाया या बुनैया इन्नहा इंताकु मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्द याति बिहल्ला फरमाया ऐ मेरे बच्चे गुनाह उसका रद्द अमल तुम्हें ज़रूर मिलेगा उसका बदला तुम्हें ज़रूर मिलेगा अगर वो गलती गुनाह खता राई के दाने के बराबर भी होगा वो पत्थर में चला जाए ज़मीनों में छुप जाए आसमान पर चला जाए अल्लाह ताला तुम्हारे उस गुनाह को तुम्हारे सामने ज़रूर लाएगा यानी आप यूं कह लीजिए बच्चों की एक आसान तरबियत के लिए ज़रूरी है कि उनके अंदर ये सोच पैदा करना कि कोई ज़ात हमारे साथ हर वक्त है जो हमें देख रही है और हमारा मुराकबा कर रही है हमारी निगरानी कर रही है यानी ये भी बात अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम के हवाले से अपने बेटे को पहुंचाई कि किसी वक्त ये ना समझना कि मैं अगर नहीं देख रहा बाप तुम्हारा नहीं देख रहा माँ नहीं देख रही तुम कोई गलती करोगे इरादतन करोगे तो उसका नतीजा ज़रूर पाओगे ये नहीं हो सकता कि उसके नतीजे से तुम बच सको बिल्कुल ठीक है इस पर बहुत तफसील से बात हो सकती है इंशाल्लाह फिर कभी बात करेंगे बिल्कुल जज़ाकअल्लाह नाज़रीन मोहतरम आज की सहार ट्रांसमिशन का वक्त यकीनन अपने अख्ताम के जाने पहुँच चुका है बहुत सी गुफ्तगू हुई और जो कुछ रह गया जिसना वक़ार साहब ने बताया है इंशाल्लाह गाहे बगाहे साथ साथ डिस्कस होती रहती है आप लोगों की लाइव कॉल्स भी हम जो शामिल करते हैं मौजू के हवाले से भी वो भी इंशाल्लाह हम साथ साथ अपने प्रोग्राम में डिस्कस करते रहेंगे अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह कल आप लोगों से 15 रमज़ान मुबारक की सहर के ट्रांसमिशन में एक दफ़ा फिर मुलाकात होगी आखिर में हज़रत अल्लामा हाफिज़ुल्लाह सुरवर्दी साहब पीर शफात रसूल साहब अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब और हसन मकसूद आप सब की आमद का बेहद शुक्रिया आप तशरीफ लाए प्रोग्राम में सहर के इन बाबरकत घड़ियों में आपने रौनक बख्शी है और कलाम ही के साथ हम आप लोगों से आखिर में भी इजाज़त तलब करेंगे सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब के कलाम के साथ जिस तरह आपका दिल चाहे जो आप पढ़ना चाहें वो आप पेश करें हमें इजाज़त दीजिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा कल इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात सहर की ट्रांसमिशन में दोबारा होगी बिस्मिल्लाह मदीने से झोंके हवा किला जा जिंदगी मदीने से झोंके हवा किला शायद हुजूर हम से खफा है मना किला कुछ हम भी अपना चेहरा बातिल संवार लें अबू बकर से पूछा ने इश्को वफा किला दुनिया बहुत ही तंग
मुसलमान पे हो गई दुनिया बहुत ही तंग मुसलमान पे हो गई फारूक के जमाने के नक्शे उठा के ला फारूक के जमाने के नक्शे उठा के ला महरूम कर दिया से निगाह ने उस्मान से वो जाविये शर्मो हया के ला उस्मान से वो जाविये शर्मो हया के ला मगरिब में मारा मारा न फिर गदाए इल्म दरवाज़ाए अली से दरवाज़ाए अली से ये खैरात जाके ला दरवाज़ाए अली से ये खैरात जाके ला बातिल से दब रही है फिर उम्मत रसूल की मंजर जरा हुसैन से फिर कर बला के ला मंजर जरा हुसैन से फिर करबला के ला किस मुंह से पेश होगा मुजफ्फर हुजूर हक इसको शहीदे उस्वाए आका बना के ला